الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وقال تعالى وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه دائما أبدا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره وريا بزرگان ملت عزیزان محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ جل شانہ وعم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور آج رمضان المبارک کی 27ویں شب لیلۃ القدر کے بہانے سے ہمیں اپنے گھر جمع فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا شکر ہے۔ محترم بزرگوں اور دوستو، میں اس سے پہلے کہ اپنے موضوع پر اپنی گفتگو پر آؤں، چند باتوں کی صفائی پیش کرنا چاہتا ہوں۔ میں آپ حضرات کے خدمت میں، یہ پانچواں سال ہے جو آپ کے پاس قرآن سنانے کے لیے حاضر ہوا۔ آپ میں سے بہت سارے حضرات وہ ہیں جو پانچ سال سے بھی مستقل آ رہے ہیں اور سن رہے ہیں، بالخصوص یہ نوجوان لوگ جو سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، بنگال وغیرہ کے لوگ ہیں، یہ پانچ سال سے مستقل قرآن سن رہے ہیں، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں۔ یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ میں آپ حضرات کے سامنے کسی مال اور کسی پیسے کی غرض سے نہیں آیا۔ اگر یہ میرا مقصود، یہ میرا مقصد ہوتا تو میں آپ کے پاس نہیں آتا، میں کہیں اور تراویح سناتا ہوں۔ حیدرآباد میں
साल का आखिरी शाबान के आखिरी दिन भी वहीं गुजरे थे। वहीं पर कोई और तय कर लेता था और मुझे वहाँ बहुत सारा पैसा हासिल होता था। आपके पास तो 12-15 हज़ार के सिवा ज़्यादा नहीं मिलता। अगर पैसे लेना मकसूद है तो वहाँ लेता था, मैं 80 लाख रुपए तक मैं हासिल कर सकता था। बहुत सारे मौके वहाँ से आए, मगर हमारे पास बुज़ुर्ग हजरात, मैं रजब में भी इमाम साहब से रब किया हूँ, उनसे फ़ोन भी किया हूँ कि भाई अगर आपके पास सुनाना नहीं है तो कोई हर्ज नहीं, मेरा मुतालबा नहीं है, अगर आप छोड़ देंगे तो आराम से मैं यहाँ सुना लूँगा। तो बोले नहीं, लोगों का भी इसरार है। हमारे बहुत सारे बुज़ुर्ग लोग भी ये ख्वाहिश किए कि सारे लोग वहाँ सुना ले, बाहर चले गए तो यहाँ कौन काम करेंगे, यहाँ तो बाहर के यूपी के वगैरह के लोग आ रहे हैं, आप लोगों के नाने की वजह से मैं इस मुताले पर मैं आया हूँ। सफाई ये पेश करना चाहता हूँ, गुज़िश्ता साल बाज लोगों ने ये बात कहा है कि किसी ने पूछा कि हाफिज साहब के लिए जो हदिया दे रहे हैं वो इतना कम क्यों दे रहे हैं। आप मौल साहब से पूछिए, किसी कमेटी के आदमी से पूछिए, मैं आज तक मुतालबा नहीं किया कि मुझे इतने पैसे दो, आज तक मुतालबा पूछा भी नहीं और इन पैसों की ज़रूरत भी नहीं है, मुझे इतने पैसे दो ना आज तक। हमारे बुज़ुर्गों ने ये तालीम कभी हमें सिखाई नहीं है। मेरे पास उससे बड़ी दौलत है, मैं इस दौलत को क्यों लूँगा। पूछिए आप हाफिज साहब से, किसी साल में मुतालबा किया हूँ इतने पैसे मुझे दो तो मैं सुनाऊँगा। इसके बावजूद बाज लोगों के अंदर ये गुफ्तगु चल रही है, लोगों ने किसी ने पूछा कि भाई इतना अच्छा सुना रहे हैं, इतना अच्छी तकरीर सुन रहे हैं, रकम इतनी हदिया इतना कम क्यों दे रहे हैं। तो जवाब में किसी ने कहा, उसका सही इल्म नहीं है किसने कहा है, उसका सही इल्म नहीं है कि किसने जवाब दिया, गुफ्तगु किसके दरमियान हुई है। कहा कि ये तो बाहर बहुत वसूल कर लेते हैं, ये हमारे तरफ से छोटा सा नजराना है। आप हजरात बैठे, कोई एक उठकर बताए कि मैं किसी के पास 1 रुपया लिया हूं, 1 के बदले में 1000 निकाल के दूंगा, कोई एक उठकर बताइए। भाई हमें तो उतनी फुर्सत ही नहीं कि किसी के पास जाकर पूछ कर ले। मैं तो ये कोई पैसे देता है तो मैं मौल साहब से पूछता हूं, उनसे पूछिए, मुझे ये शक होता है कि कहीं ये ज़कात वगैरह के पैसे तो नहीं दे रहे हैं। अब ये जो पैसे आपके मिले हैं, ये ईद का चांद देखने से पहले खैर खैरात में हो जाते हैं, ये क्या हमारा सारा साल गुजरता है, हमने ना इस पर ईमान लाया है ना इस पर भरोसा किया है। अर्ज ये करना चाहता हूं, ये जो गुफ्तगू है, अल्लाह से डरो, हया करो। माल और पैसे के लिए अगर आया होता तो आपके पास नहीं आता कि कहीं और जाता। वो हजरात बार बार रमजान में फोन किए कि आप वहां जाकर बैठ गए ना, आपको नमाज पढ़ाने की भी जरूरत नहीं है, कोई नहीं है, सुबह से शाम तक बैठे रहते, सिर्फ तरावी सुना कर आना है, यहाँ अगर रहते तो बहुत लोग फायदा उठाते थे। कहा कि वहां के लोगों से मेरा कोई राबता ही नहीं है, मैं यहाँ अपनों में हूँ, यहाँ अपने लोग हैं, मेरा यहाँ गाँव है मछलीपट्टनम, मेरा अपना असल वतन वो है। हमारे बुजुर्गों ने कहा कि तुम अपने गाँव में, मैं इसी विजयवाड़े की इसी मदरसे में याकूबिया में 7 साल पढ़ा हूँ, मैं कोई अजनबी नहीं हूँ, जब मेरे बारे में किसी को कुछ एतराज़ हो तो मैं कहीं साल में भाग जाने वाला आदमी, अजनबी आदमी नहीं हूँ। आप इमाम साहब से पूछिए, वो जहाँ हिफ्ज की है मैं वहीं हिफ्ज करके आया हूँ, उसके बाद जहाँ आगे की तालीम पढ़ने के लिए वो हैदराबाद गई उसी मदरसे में पढ़ कर आया हूँ, कोई अजनबी बाहर से आकर जो चाहे बोल दिया कर लिया चले गए, ऐसा नहीं हूँ। आप रब्ता कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। ये पीछे जाकर ऐसी बात करना, जो बात, एक बात तो ये है कि किसी के अंदर कोई ऐब हो और उसको बयान करना, ये भी गुनाह है, इसको गीबत कहते हैं। एक बात हो कि किसी के अंदर ऐब ना हो उसको बताना कि इसके अंदर ये ऐब है, ऐब असल में ना हो, तो ये उससे बड़ा गुनाह है, उसको तोहमत कहते हैं, बोहतान कहते हैं। गीबत का ही गुनाह ये है कि उसके नामे आमाल में जितने नेकियां हैं इस तरफ शिफ्ट हो जाते हैं और इसके गुनाह उसमें आ जाते हैं। आप हजरात, कभी मैंने नहीं कहा कि मुझे ये पैसा दो, आपको कभी नहीं कहा, कभी मुतालबा नहीं किया कि मुझे ये दो।
मैं बार बार कह रहा हूं कि अगर ये मेरा मकसूद होता तो यहां आने की जरूरत नहीं थी, यहां तो कुछ भी मिलता ही नहीं। मैं पूरा महीना मैं घर से बाहर रहा हूं, मेरे खाने का खर्च, आने जाने का खर्च अगर मिला हूं तो कितना होगा? आप फैसला कीजिए, एक आदमी का महीने का खर्च कितना होगा और आने जाने का मेरे पास कोई सवाल नहीं है, कितना होगा? और आपका ये जो दिया हुआ हदिया वो किसमें जाएगा? मैं ये नहीं कह रहा हूं कम दिया है ज्यादा दिया, इस पर तो गुफ्तगु ही नहीं है। इसका हिसाब कीजिए, और जो रकम होना चाहिए था चंदों के लिए मदरसों के बराबर लेकर फिरना, ये हमारा सेवा ही नहीं है, हम उस कबील के नहीं है। बहुत सारे वो होंगे उनको देखकर सब पर ये फतवा ना लगाओ, सब पर ये बहस ना करो कि सारे मौलवी ऐसे होते हैं। अगर सारे मौलवी जिस दिन ऐसे हो जाए, दुनिया का हर इल्म सीखने वाला, दुनिया का हर कुरान का पढ़ने वाला, दुनिया का हर कुरान के तालीम को सीखने और सिखाने वाला, दुनिया का हर दीनदार आदमी जब ऐसा बन जाए कि उसका मकसद सिर्फ दुनिया हो, उसका मकसद सिर्फ माल हो, उसका मकसद सिर्फ दौलत हो, तो वो दिन होगा कियामत का। सबको इसमें शामिल करना ये कोई इंसाफ की बात नहीं है। मैं सफाई देना चाहता हूं कि हम किसी के पास नहीं लिए हैं। आप लोगों के सामने इसलिए कह रहा हूं कि अगर कोई है तो अभी उठकर बता दे मुझे, मेरे जाने के बाद ना कहें कि हमारे पास लेकर पैसे जाते थे। आप में से कोई अगर मुस्तैक है तो बोलो उनको, मैं मेरे से खुद लेकर जाए बोलो। ये बात दुरुस्त नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए। जब मेरे जाने के बाद मुझे खबर हुई, आखिरी दिन भी मुझे खबर नहीं हुई, जाने के बाद खबर हुई, बड़ी तकलीफ हुई। इसीलिए इस साल आने में बरत आगे पीछे हुआ था। मैं मुन साहब ने 2-3 बार फोन किया तो उनको भी शक हुआ कि बात क्या है आखिर। मैं बाद में उन्हें बात सुनाया हूं कि ऐसी गुफ्तगू हुई है। मेरा ये मुतालबा हरगिज नहीं है, आप लोग बैठिए, दीन सीखिए, तरावी पढ़िए, कभी कुछ चीज से मुतालबा नहीं किया हूं। जिस दिन आया हूं, पहला साल, 5वां साल ये पहला साल जब आया हूं, तो जो चीज 50 रुपए की थी इस साल 100 रुपए हो गई। पहले साल जो हदिया था अब के हदिये में क्या फर्क हुआ? मैं पूछा हूं आपसे कि भाई हर चीज बढ़ रही है, हर महंगाई बढ़ रही है, हर शय की महंगाई बढ़ रही है, हमारा भी ख्याल करो। हमने कभी पूछा ही नहीं, आप होते कौन हो हमारा ख्याल करें? आप लोग होते कौन हमारा ख्याल करें? कोई होता कौन हमारा ख्याल करें? किसी का दिया कुछ नहीं है, अल्लाह का दिया बहुत कुछ है। सरकार दो आलम का सदका बहुत कुछ मिला है। गौसे आजम रजी अल्लाह अनु के दर से बहुत कुछ टुकड़े हमें मिलते रहते हैं। उसे किसी के दरबार से, किसी के जेब से कुछ लेने की जरूरत नहीं है। हम ना पूछे हैं, न कभी जिंदगी में ख्याल आया है, न आ रहा है कि कभी आएगा। किसी कोई जेब के पास हाथ लगाए, उसके हाथ लगाते हुए हमारे दिल में ख्याल भी आया तो यह हमारे ईमान के खिलाफ है। हमने ये अकीदा सीखा है, हमने ये तालीम हासिल की है। ये है आज मौलवियों का, मैं उन लोगों के लिए भी नसीहत करता हूं, उनको भी पैगाम देता हूं कि दीन को दुनिया के लिए इस्तेमाल किया है, या तो कोई पढ़ा है उसके लिए सिर्फ ये है कि किसी के सहारे जीता है, यानी तो ताबीजों में जीता है, ये सिर्फ मौलवियों का आज वतीरा है। इल्मे दीन ये नहीं है। मेरे पास वो दौलत है जो आप हजरात के सामने नहीं है। मैं फखर से भी कह रहा हूं, अल्लाह के फजल से भी कह रहा हूं। अल्लाह ताला ने अपना कलाम पाक के लिए मेरे सीने को इंतखाब किया। अब इस नेमत के सामने उसको ठोकरा कर छोटी नेमत मैं क्यों लूंगा? एक बड़ी नेमत है, उसको छोड़कर छोटी नेमत लेंगे तो इसका मतलब क्या होगा? वो जो बड़ी नेमत है उसकी तौहीन है, उसकी हैसियत नहीं है, उसका मकाम नहीं है, कोई उसकी चेष्टा नहीं है। सारा महीना मैं जुमा पढ़ाया हूं हमारे मदरसे में, हमारी मस्जिद में जहां मैं पढ़ाया था, वहां 2 पैसे नहीं मिलते वहां पढ़ाने से, फिर वो वहां क्यों पढ़ाया हूं? अगर पैसे के लिए है तो कहीं बाहर जाकर पढ़ाता था, 2-3 हजार रुपए मुझे मिल जाते थे, 2-3 हजार। क्यों गया, क्यों नहीं गया? लोगों को दीन समझाना था, लोगों के सामने अल्लाह और रसूल की बात रखना थी। खैर, जो चंद बातों की सफाई है, किसी को अगर तकलीफ हो तो मैं माजरत चाहता हूं, वो जो गुफ्तगू हुई थी उससे बड़ी तकलीफ हुई थी। अगर मैं किया हूं फिर अगर बोलते तो बात कुछ और थी। जो चीज हमारे अंदर नहीं है और हमारे मिजाज के खिलाफ है, हमारे ईमान और अकीदे के खिलाफ है, उस चीज को ऐसा तज़किरा करना यह बड़ी तकलीफ दे बात गुजरी है, इसलिए अर्ज कर रहा हूं। खैर,
अल्लाह तबारक व ताला का फजल है कि अल्लाह ताला ने हमें आज लैलतुल कद्र के बहाने आज तक जिंदा रखा। इंसान के अंदर सबसे पहले आखिरत का खौफ होना चाहिए। इंसान के अंदर सबसे पहले जो ये जिंदगी गुजर रही है, ये जिंदगी हमारी हमेशा की नहीं है, ये जिंदगी हमारी हमेशा की रही नहीं नहीं है। जब तक इंसान के अंदर आखिरत का खौफ ना हो, उस पर से हजार रमजान गुजर जाए, हजार लैलतुल कद्र गुजर जाए, आखिरत के मत इस दुनिया को छोड़ने का जब तक अकीदा और ख्याल ना बने, इस दुनिया को छोड़कर आखिरत में जाने का ख्याल ना बने, मौत के वक्त का उसको एहसास ना हो, कब्र के वक्त का उसको एहसास ना हो, कब्र में उसके अकीदे के बारे में पूछा जाएगा, उसके ईमान को तलब किया जाएगा, उसके आमाल उसकी मदद और नुसरत और सवाब के लिए हाजिर होंगे, हशर में मौला की बारगाह में हाजिर होना है, हिसाब देना है, सूरत दिखाना है, उसके लिए जिंदगी ने कभी गौर नहीं किया कि ये सूरत किस सूरत से हम हाजिर होंगे, किस सूरत से हाजिर होंगे। कोई जिंदगी में एक मरतबा चाय पिला दे, कभी उसको भूलेंगे? एक जरूरत के वक्त 100 रुपए की नोट दे दे, उसको अभी भूलेंगे? कायनात का परवरदिगार है, हमें कोई एहसान करता है तो वो खुद मोहताज एहसान होता है, उसको खुद उस चीज की जरूरत होती है, जरूरत रखने के बावजूद देता है, उसके एहसान को याद रखा। कायनात का परवरदिगार अल्लाह तबारक व ताला हम पर एहसान किया, कभी हमने रमजान मुबारक को हाथ उठाकर नहीं पूछा, कभी हमने शबे कदर को पूछा नहीं कि मौला हमारे लिए एक रात ऐसी दे। वो तो सहाबाए किराम थे जिन्हें आखिरत का खौफ था, उन्होंने पूछ लिया। अगर किसी के तिजारत में हम तरक्की देखें, फौरन जाकर पूछ लें कि भाई तुम्हारे इस कारोबार में तरक्की है, इस पर राज क्या है। ये आज हमारा अकीदा ईमान है। सहाबाए किराम के सामने जब बनी इसराइल के आबिदों का तज़किरा हुआ, बनी इसराइल के मुअज़्ज़ज़ तरीन बड़े बड़े ज़ाहिरीन का तज़किरा हुआ, सहाबाए किराम को हिर्स हुआ। किसका? ईमान का, आखिरत का। सहाबा का पूछा, या रसूलल्लाह इन लोगों को जो बड़े बड़े रुतबे मिले हैं, एक एक आबिद ऐसा था 300-300 साल तक अल्लाह की इबादत में लगा रहता था। सहाबा इकराम पूछने लगे कि अल्लाह के रसूल हमें यह मौका क्यों नहीं मिल रहा, कियामत के दिन हम तो बड़े रुस्वा हो जाएंगे। ऐ महबूब, जब आप हाजिर होंगे और एक तरफ मूसा अलैहि सलाम रहेंगे, हम आपके गुलाम आपके साए में रहेंगे, मूसा अलैहि सलाम के उम्मती उनके गुलाम उनके साथ रहेंगे, जब मूसा अलैहि सलाम अपनी उम्मत को ले आएंगे तो उनके नाम आमाल खोला जाएगा, तो 100-100 साल की इबादत, 300 साल की इबादत, 500 साल की इबादत उनके नाम आमाल में रहेंगे, और हम आप सय्यदुल अंबिया है आपके पास आ जाएंगे तो हमारी उम्र ही उतनी नहीं है, तो बड़ी रुसवाई होगी। वो रुसवाई क्या थी? कम आमाल होने पर सहाबा इकराम ने रुसवाई समझा, अपनी बेइज्जती समझा, हम अपने परवरदिगार को क्या सूरत दिखाएंगे। कम होने पर नजात होने एक तरफ, ना होने पर ये बहस नहीं है, वो लोग बढ़ जाएंगे और हम घट जाएंगे, हमारी तो तौहीन हो जाएगी। हम तो ये समझते थे कि हम सारी उम्मतों में अफजल है, मगर कियामत के दिन तो हमारा ये टाइटल, हमारा ये लकब, ये मर्तबा खत्म हो जाएगा। सहाबा इकराम के इस तड़प पर शब कदर का नुजूल हुआ। अब एक बात और, कुरान करीम जब नाजिल हुआ, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, शब कदर क्या है? वो कुरान जिसमें नाजिल हुआ, कुरान नाजिल होने का मतलब पूरा कुरान, कुरान करीम की सबसे पहली आयत जो नाजिल हुई थी वो दिन था। कुरान करीम की सबसे पहली आयत जब नाजिल हुई, उस दिन को याद करके कुरान कह रहा है इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। इसका एक माना यह भी हो सकता है कि आसमान लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर जब कुरान नाजिल हुआ, वो भी हो सकता है, मगर जिस दिन सबसे पहले कुरान की पहली आयत नाजिल हुई, वो दिन अल्लाह तबारक व ताला ने शब कदर करार दिया। अब बताइए, ये जो आयत, ये जो सूरह नाजिल हुआ, ये तो बहुत बाद में को नाजिल हुई, सूरत बहुत बाद में नाजिल हुई। जिस दिन कुरान करीम का नुजूल हुआ, उसी दिन अल्लाह तबारक व ताला ने शब कदर को नहीं उतारा। अब रोजे ही फर्ज नहीं होते, रोजे जो फर्ज हुए थे मरिय तैयबा में, सरकार दो आलम के ऐलान कलिमतुल हक के बाद 14 साल के बाद रोजे फर्ज हुए।
रोजे फर्ज हुए तो वो महीना रमजान का मुआज़्ज़ज़ बना। उसके बाद उन अय्याम में शबे कदर को रखा गया, तो 1414 साल पहले कुरान करीम का नुज़ूल हुआ, मगर 14 साल तक अल्लाह तबारक व तआला ने लैलतुल कदर को, शबे कदर को डिक्लेयर नहीं किया। कुरान तो 14 साल पहले नाजिल हुआ था, मगर अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि ये 14 साल पहले नाजिल हुआ, पहले ही दिन कह देना था जिस दिन पहली कुरान की आयत नाजिल हुई। 14 साल तक जो अरसा गुजरा और 14 साल के दरमियान हर साल जब रमजान का ये महीना आता और 27 या 21, 23, 29 ये जो शब आते, तो वो दिन क्या थे? वो दिन शबे कदर नहीं थे। क्यों? कुरान करीम ने कहा नहीं। अभी कुरान करीम ने जब कहा कि शबे कदर में हमने कुरान नाजिल किया, लैलतुल कद्र खैरुन मिन अल्फ शहर, शबे कदर हजार महीनों से अफजल है, जब कहा तो फिर नाजिल हुए, ये 14 साल बाद क्यों हुआ था? ये सवाल, इसका जवाब देना है। 14 साल पहले ही जब कुरान की पहली आयत का नुजूल हुआ, तो अल्लाह तबारक बताया 14 साल के बाद क्यों पूछा था, 14 साल के बाद क्यों अल्लाह ताला ने शबे कदर को नाजिल किया था? इसकी वजह वाहिद है कि कुरान करीम के नाजिल होने से वो रात नाजिल होते ही मुअज्जज और मुहतरम बन गई। उस रात को अल्लाह तबारक व तआला ने इज्जत और शराफतों से नवाज दिया, मगर बात यह थी, इंतजार इस बात का था कि कोई तलब करे कि उसके तलब पर शबे कदर को दिया जाए, कोई अपने अंदर से आखिरत की तलब को पेश करे कि हमें इस रात के एजाज की जरूरत है, हमें एक ऐसे रात की जरूरत है, हमें आखिरत में बनाने के लिए एक ऐसे रात की जरूरत है कि जिस एक रात में जागने से हजार महीनों का सवाब मिलता है। सहाबाए इकराम ने जब अपने तड़प का इजहार किया, अपने आखिरत के फिक्र का इजहार किया, अपने आखिरत के सवालने का जब ख्याल आया, उसको बारगाह रिसालत में पेश किया, तो अल्लाह ताला ने जिब्रील को उतारा कि ऐ जिब्रील जाओ, इतने दिनों से जिस रात को रखा था इसीलिए था कि कोई तलबगार आकर तलब करे, उसके तलब पर निकाला जाए। इस पर शबे कदर का नुज़ूल हुआ। आखिरत की जब फिक्र इंसान के अंदर आती है, उस तलब को पेश करता है, तो वो अल्लाह तबारक व ताला के बारगाह में जब पेश होती है, तो अल्लाह तबारक व ताला उसको ऐसे नवाजता है, जब उसकी फिक्र ही ना हो तो जिंदगी जैसे चाहे गुजरती है, जो चाहे जिसको चाहे कह दे, जो चाहे खा गए, जिसको चाहे धोखा दे दिए, जब चाहे झूठ बोल दिए, कोई हिसाब नहीं है। याद रखे, हमारी हर बात लिखी जा रही है, हर बात देखी जा रही है। आज की रात अल्लाह तबारक व ताला से माफी की मांगने की है। अल्लाह ताला ने तो आज हमारे जमा होने पर हमें माफ कर दिया। अब यह अकीदा भी हो सकता है कि एक रात हमने जागा, 80 पर 3 साल से जायद हमें अल्लाह ताला ने हमारे नामे आमाल में लिख दिया। अब ये सवाल भी पैदा हो सकता है कि अब कल से जाएंगे तो नमाज पढ़ने की जरूरत नहीं है भाई, क्यों? मेरे नामे आमाल में तो 1000 महीनों का सवाब है। ये कोई ईमान की बात है? ये कोई वफादारी की बात है? अगर कोई हमें एक दिन किसी के पास मजदूरी करे और वो एक दिन के बदले में 1000 महीनों के बराबर तनख्वाह दे दे, क्या करेंगे? और फिर वो सुबह के दिन कहे कि भाई सुबह 1 मरतबा मेरे पास आओ और दिन में 5 मरतबा मेरे पास आओ और 10-15 मिनट का वक्त दे दो और चले जाओ। कोई एक दिन की किसी के पास मजदूरी करे, उस एक दिन की मजदूरी के बदले में वो 1000 महीने के मजदूरी की तनख्वाह दे, तो हम उससे कितने वफादार रहेंगे, उस पर कितना मर मिटेंगे, कितना कुर्बान हो जाएंगे, उसके किसी बात को कभी टालेंगे नहीं। ये वफादारी है, ये ईमानदारी है, ये मुसलमान काफिर का मसला नहीं है। इंसानियत के अंदर अगर इंसानियत अगर मर नहीं गई, जिंदा है, इंसानियत की फितरत गई नहीं, तो वो कुत्ते से भी नहीं गया। एक कुत्ता तो वो है, उसकी अलामत यह है कि किसी के दर से कोई टुकड़ा मिल जाए तो वो कभी उस दरवाजे को भूलता नहीं। किसी के दरवाजे से एक टुकड़ा मिल जाए रोटी का, उस दरवाजे को नहीं मिलता। दूसरे दिन अगरचे के उसी दरवाजे से उसको लात पड़े,
वो उस लात पड़ने को, उस मार को नहीं देखता, उससे पहले जो रोटी का टुकड़ा मिला था उसको याद रखता है। ये कुत्ते की खसलत है, ये कुत्ते की आदत है। इसीलिए बुजुर्गादीन ने कहा हाथी और कुत्ते में, कुत्ते में बिल्कुल तजाद है। हाथी को न पालो, हाथी का ये फितरत है, उसको अगर एक दिन कुछ देंगे तो दूसरे दिन फिर आएगा, दूसरे दिन देंगे तो फिर तीसरे दिन आएगा। अब चौथे दिन जब आएगा उसको कुछ नहीं देंगे तो वो खुद हम पर हमला करके मार के जाएगा। उसको ये याद नहीं रहेगा कि पिछले दो तीन दिनों से मुझे इस दरवाजे से मिल रहा है, ये उसकी फितरत है। कुत्ते के अंदर नजिस होने के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला ने इस फितरत को रखा है, जिस दरवाजे से एक मर्तबा एक रोटी का टुकड़ा रहे तो जब कभी भी एक 10 साल के बाद भी उस रास्ते से उसका गुजर हो जाए तो वो याद करता है कि इस मोहल्ले में एक घर ऐसा है, इस मोहल्ले में, इस गली में एक दरवाजा ऐसा है, इस मोहल्ले में एक ऐसा मालिक मेरा है कि एक 10 साल पहले यहां से एक टुकड़ा मिला था। पलट कर देखता है और हसरत से आंख में पानी लाता है, फिर आगे बढ़ता है। छोटे से जिसके दरबार से मिले, अल्लाह तबारक व तआला ने आज ऐलान किया है, अपने परवर फरिश्तों को भेज रहा है, ऐ फरिश्तों आज इबादत की रात नहीं है, आज मैं मेरे बंदों को बख्श रहा हूं, जाओ उनके पास जाओ, वो दुआओं के लिए जब हाथ उठाए तो आमीन कहो। फरिश्तों को अल्लाह ताला भेज रहा है, इतना मुहसिन है, इतना एहसान करने वाला है, तो हमें चाहिए कि अल्लाह ताला ने तो अब हमारे नामे आमाल में लिख दिया, जब कोई एहसान करता है, एक दिन की मजदूरी जिसके पास लेते हैं, जिंदगी भर उस पर कुर्बान रहते हैं, जिंदगी भर उस पर वफादार बनकर रहते हैं, जो परवरदिगार एक रात के बदले में, ये तो दुनिया का है, अगर कोई दे भी दे एक दिन के बदले में 1000 महीनों की मजदूरी तो भी दुनिया में छोड़कर जाने की है, आखिरत में काम आने वाली नहीं है। अल्लाह ताला ने हमें आखिरत में काम आने वाली दौलत एक रात के बदले में दिया है, इसका शुक्र क्या अदा करेंगे, इसका शुक्र क्या अदा करेंगे। इसीलिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन ने पूछा कि या रसूलल्लाह जब शबे कदर मिल जाए तो मैं क्या करूं, तो आपने हुक्म दिया कूली अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवन तुहिब्बुल अफ्वा फाअफु अन्ना, ऐ अल्लाह मेरे गुनाहों को बख्श दे, तो बेशक अफ़्वो दरगुजर करने वाला है, अफ़्वो और दरगुजर करने वाला है। हमें सबसे पहले तौबा की जरूरत है, और तौबा क्या है, तौबा क्या है, इसकी भी तौफीक होनी पड़ती है। हर एक को अल्लाह ताला तौबा नहीं देता, जिसको बख्शना चाहता है उसके दिल में डालता है कि तू गुनाह किया है, उसको अपने गुनाह का एहसास होता है और वो तौबा की तरफ पलटता है, अपने गुनाह का उसको एहसास दिलाता है कि तू गुनाह किया है, फिर उसके अंदर तौबा करने की सलाहियत तौफीक और फज़ल अता फरमाता है। ये तौबा मामूली बात नहीं है, हमारे लिए ये चीज अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मुहम्मदिया के लिए दरवाजा ऐसा खोल दिया कि ये जो जब कभी भी बंदा आ जाए, इन अतानी लैलन क़बिलतुहु, इन अतानी लहारन क़बिलतुहु, इब्न आदम लौ बलगत ज़ुनूबुका अनानस समा ग़फ़रतु लका वला उबाली, अय आदम के बेटे तू रात में भी आ, मैं बख्शने के लिए तैयार हूँ, तू दिन में भी आ जा, मैं तुझे माफ करने के लिए तैयार हूँ। लव बलगल जुनूब का आनाना समा, तेरे गुनाह बढ़ते बढ़ते आसमान तक पहुंच जाए, गफर तू लगा, उसके बाद आकर बख्शिश की भीख मांग ले, गफर तू लगा वला उबाली, मैं बख्श दूंगा और मुझे कोई परवाह नहीं रहेगी। अरे अल्लाह तो ऐसा गफुर रहीम है, अल्लाह ताला ने जब हमें सवाब दिया है, हम अपने कपड़ों को साफ करें। अल्लाह के इस इबादत का मत, इस अजर का मतलब ये है, 1000 महीनों का जो सवाब मिला है, ये हमें नए कपड़े मिले हैं अल्लाह के पास से। जो कपड़े हमारे पास गंदे हैं उनको भी साफ कर लेना चाहिए, कि अल्लाह जब एक माँ अगर अपने बच्चे को बुलाकर साफ पाक करती है कीचड़ में से, मिट्टी में से उठाकर, तो अब माँ ये चाहती है कि मेरा बच्चा फिर गंदा ना हो जाए, उसकी उसका मन चाहिए होता है कि फिर मेरी माँ, फिर मेरा बच्चा कीचड़ में जाए, अपने कपड़े को अपने लिबास को मैला ना करे। अल्लाह ताला ने आज हमारे लिबास को साफ कर दिया है, ऐसा आप गफूर रहीम है। लोगों से हम किसी से गलती हो जाए, माफी कराने के लिए कितनी मन्नतें करनी पड़ती है, माँ भी हो बाप भी हो, मगर कायनात का परवरदिगार है वो ऐलान कर रहा है कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, ऐ मेरे गुनाहगार बंदो, अगर तुमने अपने नफ्स पर जुल्म किया है मेरी रहमत से ना उम्मीद ना हो। गुनाहगार तो अपना कहेगा, कोई किसी के कपड़े सही नहीं है, हम साथ बैठने पसंद नहीं करते,
कोई फकीर आदमी कमतर हमसे अगर हमारे पास से गुजर जाए तो हमारे अंदर ये फितरत है कि उसको करीब आने नहीं देते। और इंसान है खुद बुरा, उसकी फितरत खुद नजिस नापाक, वो खुद नजिस और नापाक है। नजिस और नापाक खुद अपने फितरत में रहकर, अपने पेट में गिलाजत रखकर किसी बाजू में जाने वाले गलीज आदमी को देखता है तो अपने दामन को बचाता है और ये समझता है कि मैं अच्छा हूं वो खराब है। अपनी फितरत में ये खुद नापाक है, मगर अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है वो तो खालिक कायनात है, उसको ना नापाकी लगी है ना लगेगी, नापाकी से गंदगी से उसके जात में कोई ताल्लुक ही नहीं है। सुबहानअल्लाह, अम्मा यसिफून है, हर ऐब से पाक है, हर नक्स व जवाल से पाक उसकी जात है। ऐसा परवरदिगार कह रहा है या इबादियल्लदीना असरफू, ऐ मेरे गुनाहगार बंदो, ऐ गुनाह करने वालो तुम मेरे हो, ऐ गुनाह करने वालो तुम मेरे हो। अल्लाह तबारक व तआला ने इमाम गजाली रहमतुल्लाह ने वाकिया लिखा, आप फरमाते हैं बनी इसराइल में एक आबिद था, उसका मशगला था कि वो एक बुत की परस्तिश करता था। जमाना गुजर गया, मूसा अलैहिस्सलाम उसको बड़ा समझाते थे कि ये बुत नहीं है, ये तेरा इला नहीं है, ये तेरा हाजत रवा नहीं है, हकीकी अल्लाह तेरा और है, उसकी तरफ पलट करा। वो कभी ईमान नहीं लाया, होते होते वो बीमार हो गया, उम्र बड़ी गुजर गई। एक दिन उसके बुत के सामने पुकार कर उसको कह रहा है कि मैं इतने दिन से बीमार हूं, कब तेरे दरबार से मुझे शिफा मिलेगी। बार बार पूछ रहा था, पूछते पूछते उसको गशी आ गई और उसको उस बुत का नाम ले रहा था सनम, सनम कहकर उस बुत को पुकार रहा था। पुकारते उसकी जुबान में उसे पुकार रहा था, जुबान में पुकारते पुकारते गलती से समद निकल गया। सनम कहते कहते उसके जुबान से अल्लाह का नाम समद निकल गया। या सनम कहकर शिफा पूछ रहा था, अब उसके जुबान से गलती से अल्लाह का नाम, ऐ कायनात के बेनियाज परवरदिगार, अल्लाह का नाम निकल गया। अल्लाह तबारक व तआला ने पलट कर उसको पूछा कि बंदे तू कब से मैं तक रहा था, मैं कब से यहां देख रहा था कि एक दिन आएगा, मुझे मालूम था कि मेरा बंदा पलट कर मुझे आकर पुकारेगा, अब तूने पुकार लिया है, आज मैं अपने बाहों को रहमत के दरवाजे को खोल दिया, जो मांगना चाहता है मांग ले। गलती से पुकार लिया, जुबान पर गलती से लफ्ज आपस में मिलते हैं, सनम और समत के लफ्ज आपस में मिलते हैं, लफ्ज के आपस में मिलने की वजह से गलती से जुबान पलट के लफ्ज निकल गया अल्लाह के नाम का। तो अल्लाह तबारक व तआला हाजिर हो गया कि मैं कैसे मेरे इस बंदे को छोड़ सकता हूं। तो उसने देखा, वो तो मूसा अलैहिस्सलाम के पास दौड़ता गया कि ऐ मूसा, तुम्हारा मुझे मालूम नहीं था कि तुम्हारा रब इतना गफूर रहीम है, तुम बड़ा कहते थे कि ये गफूर रहीम है, ये रहमान और रहीम है, बड़ा रहम करने वाला है, बड़े गुनाहों को माफ करने वाला है, मुझे पता नहीं है, तुमने बहुत बार कहा है कि वो अच्छा सुनने वाला है, वो देखने वाला है, वो जानने वाला है, वो कायनात का परवरदिगार है, हर एक का रब है, तुम बारहा कहते थे, मैं नहीं समझा था कि वो इतना अच्छा, इतना करीब है, इतना अच्छा सुनता है, इतना अच्छा देखता है, मैंने नहीं समझा कि 70 साल के काफिर कोई पलट कर कहे कि तू मेरा है। पुकार गलती से पुकारने पर भी वो आवाज देकर अपना बना ले, ऐसे को मैंने नहीं देखा। मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, इंसान की जिंदगी उसकी आखिरत की फिक्र से है। जब गुनाह करे तो फिर उसको गुनाह का एहसास हो तो ये अलामत है कि उसके दिल में ईमान की अभी चिंगारी बाकी है। इदा सर्रत हसनतुक वसाअत कसय्यतुक फअंत मुमिनुन अज़्ज़म्बु मा हाका फी नफ्सिक। गुनाह ये है कि ईमान वाला जिसके अंदर गुनाह हो उसके हाथ से गुनाह हो जाए तो उसके ईमान का ताल्लुक, वो उसको पुकार कर कहेगा, ईमान का ताल्लुक पुकार कर कहेगा कि बंदे तू अल्लाह की नाफरमानी कर रहा है। जो गुनाह करे और एहसास ना हो कि भाई कुछ भी नहीं होगा, जो होता है होगा, इसका मतलब यह है कि उसका ईमान उसके दिल से रुखसत हो चुका। अब हमारे आपस में रहने वाले, हमारा नाम चूंकि मुसलमानों का है इसलिए जब हम मरेंगे तो उठाकर हमें मुसलमानों के कब्रिस्तान में सलात जनाजा पढ़ाकर दफन कर देंगे, मगर क़ियामत के लिए जब उठाए जाएंगे, क़ियामत के लिए उठाए जाएंगे तो ईमान वालों में नहीं उठेंगे,
उस वक्त का ख्याल है, उस वक्त जब उठाया जाएगा तो जो गुनाह किया था उसका एहसास न हुआ, उसकी वजह से तौबा से महरूम रहे। शैतान की तबाही का वाहिद मकसद क्या है? शैतान क्या है? शैतान से बढ़कर तो दुनिया में इल्म वाला कौन था? लौकान अल इल्म दूरत तो अशरफ लकान अशरफ खल्किल्लाह इब्लीस। अगर इल्म को अगर तकवे के बगैर कोई बुलंदी अगर हासिल है, तकवे के बगैर अगर इल्म अच्छा है, इल्म से मकाम मिलता तो सबसे बड़ा मकाम भाई वो बाद में तकसीम कर लो। आप सारे लोगों की तवज्जो आप पलटा दिए, ओए भाई बाद में तकसीम कर लो, अच्छी बात चल रही है, इसको बिगाड़ने कोई गुंजाइश नहीं थी। अब कोई उठ के जाने का भी किसी को दिमाग नहीं है, कोई उठ के जाना भी नहीं चाहते, तो बाहर ही से किसी को ला लिए। तो बात क्या बोल रहा था, शैतान जो धुतकारा गया है और आज तक मर्दूद है, हालांकि इल्म वाला था, हालांकि उसके पास इल्म इतना था, फरिश्तों को दर्द देता था, फरिश्तों का उस्ताद था, मगर क्या हुआ, आज तक लानती क्यों है? अंबिया अलैहिस्सलाम का पीछा किया, औलिया इकराम का पीछा किया, किसी को छोड़ा नहीं, इतना इल्म का रखने वाला आज तक क्यों महरूम है? आज तक सब उस पर लानत भेजते हैं, सब उस पर लानत भेजते हैं, क्यों? उसकी सबसे बड़ी गलती यह थी कि उसको आज तक अपने गुनाह का एहसास नहीं हुआ। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इमाम गजाली लिखते हैं कि कियामत का जिस दिन भी जब आ जाएगा तो उसको उसके गुनाह का एहसास नहीं होगा। क्यों? जिस दिन उसको एहसास होगा कि मैं गुनाहगार हूं तो वह अपने गुनाहों के लिए मगफरत की तौबा लेकर पेश हो जाएगा। कियामत के दिन जब होगा, अल्लाह तबारक व तआला सरकार दो आलम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह ताला इबलीस को जहन्नम में डालेंगे, 500 साल के बाद उसको उठाकर लाएंगे। जब आएगा तो अल्लाह कहेगा कि इबलीस तौबा कर ले, इबलीस तौबा कर ले, मेरा आदम अभी जन्नत में है, जा आदम को सजदा कर ले, मैं तुझे माफ कर दूंगा, तुझे जन्नत में भेज दूंगा। शैतान कहेगा कि मैं नहीं, ना सजदा आदम को करूंगा ना तौबा करूंगा। फिर वो पलट के उसको जहन्नम में डाल दिया जाएगा। फिर 500 साल बाद उसको अल्लाह ताला मौका देंगे। फरिश्ते अर्ज करेंगे, सहाबा इकराम ने इस कहने पर अर्ज किया, या रसूलल्लाह क्या अल्लाह के कहने पर भी वो तौबा नहीं करेगा? अल्लाह के कहने पर भी वो तौबा नहीं करेगा और आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं करेगा? तो सरकार दो आलम ने कहा कि ऐ मेरे सहाबा, उसको अपने गलती का एहसास अल्लाह ताला उस वक्त भी नहीं देगा, वो उस वक्त भी ये समझेगा कि मैं अच्छा हूं आदम से अच्छा हूं, ये अना खैरुम मिनहू, मैं अच्छा हूं का ख्याल उसको उस वक्त भी रहेगा। जिस दिन उसको ये ख्याल होगा कि आदम अच्छा है मैं अच्छा नहीं हूं, अल्लाह तबारक व तआला उसी दिन उसके इस खता पर जो उसको एहसास हो गया कि मैं गुनाहगार हूं, तौबा की तौफीक देंगे। सहाबा ने फिर पूछा कि या रसूलल्लाह क्या वो दिन भी आएगा जब शैतान को एहसास होगा? तो कहा कि नहीं, जिस पर अल्लाह की लानत हो जाए उस पर से अल्लाह का फजल उठ जाता है, अल्लाह की तौफीक खत्म हो जाती है। हर 500 साल बाद शैतान को लाया जाएगा, अल्लाह ताला मौका देंगे, जा आदम को सजदा कर, माफ कर दूंगा। वो 500 साल हमेशा यूं ही गुजरते रहेंगे मगर कभी उसको तौबा की तौफीक नहीं मिलेगी। ये शैतान का वाकया। अब इसके बरअक्स सहाबी रसूल का वाकया सुन ले, ईमान अफरोज। सबसे पहले यह बात सुन ले, सहाबा में से हर सहाबी जन्नती है, ये अकीदा है अहले सुन्नत वल जमात का, कुरान का अकीदा। अहले सुन्नत वल जमात का अकीदे का मतलब यह है कि यह कुरानी अकीदा है, कोई जमात से बारे में डिक्लेयर करना नहीं है। अहले सुन्नत वल जमात कि अकीदे का जब भी इजहार होता है इसका मतलब यह है कि यह कुरान करीम के आयत की उसके मफहूम और मुराद की सही ताबीर है। वकुल्लन वादल्लाहुल हुस्ना, ऐ महबूब हमने आपके हर गुलाम के बारे में यह फैसला कर लिया है कि वो जन्नती है। अब कभी वाकयात में ऐसे आ जाए
कि सहाबा से कोई गलती सामने आ जाए तो अकीदा ये होना चाहिए कि वो इस खता से उनके जात और उनके फजीलत में जरा बराबर भी फर्क नहीं आया। बहुत सारे लोग इस पर हुज्जत करते हैं, सहाबा के किसी गलती को सामने देखा, वाकियात में आ गए तो उसको देखा कि भाई सहाबी ने गलती की कैसे की है, सहाबी ने गलती कैसे की है, वो तो वो है, वो गलती करने के बाद भी जन्नती है। उनके गलतियां उनके मकाम को घटा नहीं सकती, क्यों? जो ईमान की नजर से सरकार को देखा था उस नजर को कहां से चुरा कर पीछे लाएंगे? उस नजर के बदले में उनकी सारी कुछ फजीलतें हैं, सारी फजीलतें उस पर है। अल्लाह अल्लाह फी अस्हाबी ला तत्तखिदूहुम गरदा मिन बादी फमन अहब्बहुम फबिहुब्बी अहब्बहुम वमन अबगदहुम फबिबुग्दी अबगदहुम। लोगो, मेरे सहाबा के बारे में गुफ्तगू करने से डरो, अपने जुबानों की हिफाजत करो। ला तत्तखिदूहुम गरदा मिन बादी, मैं जब दुनिया से चला जाऊं मेरे सहाबी को अपने लिए गलत नशाना न बनाओ, उनकी तौहीन न करो, उन्होंने मुझे बड़ी सख्तियों में मेरा साथ दिया है, उनका एहतराम करो। ला तसुब्बु अस्हाबी, मेरे सहाबी को गाली न दो। अस्हाबी कन नजूम बिअय्यिहिम इक्तदैतुम इहतदैतुम, मेरे सहाबा सितारों के मानिंद है, जब तुम्हें हिदायत की जरूरत पड़े, जब तुम्हें ईमान और अकीदे की जरूरत पड़े, जब तुम्हें यकीन और आखिरत के फिक्र की जरूरत पड़े, जब तुम्हें तौहीद की जरूरत पड़े, जब तुम्हें बिदात से हट कर सुन्नत की तरफ आने की जरूरत पड़े, जब तुम्हें इस्लाम के किसी भी एक छोटे से मसले को उठाना है तो कहीं कोई तुम्हें कोई पनाह न मिले, कहीं से अकीदा न मिले, कहीं से ईमान न मिले, मेरे किसी एक सहाबी की जिंदगी को सामने रखो, तुम कामयाब हो जाओगे। इतना तो उनका मकाम है। जब उनके बारे में कोई गलती सामने आ जाए तो कभी ये जुर्रत हम न करें कि ये सहाबी है गुनाहगार है, ये न कहें। उनसे गुनाह भी हुआ हमारी तालीम के लिए था, किसी सहाबी से कोई ऐसी खता हो गई वो हमारे तालीम के लिए था कि बाद में आने वालों के लिए एक दर्स देना है, एक इबरत देना है। तो अल्लाह ताला ने अपने महबूब के गुलामों से ऐसे भी काम करवाए, ऐसे भी काम। और बदबख्त तो वो है, सरकार दो आलम ही को कह दिया कि हुजूर से गुनाह हुआ, नऊज बिल्ला, गुनाह से पाक नहीं है। अरे वो गुनाह से पाक नहीं है तो फिर कायनात में कौन रह गया? वो नहीं है, उनके आमाल में भी गुनाह है तो फिर कायनात में कौन रह गया? अल्लाह ताला तो कहता है मेरे महबूब, आप जिसकी मगफिरत करें हम उनको बख्श देंगे, आप जिसकी मगफिरत करें दुआ करें हम हर ऐसे को बख्शने के लिए तैयार है। अल्लाह ताला ने ये वादे कर दिया, जो हम हमारे पास ना आ सके, हमारी बारगाह में तौबा ना करे, आपके पास आकर तौबा करे, आपके पास। वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला लियुता बिइज़्निल्लाह वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अन्फुसहुम जाऊक फस्तग़फरुल्लाह वस्तग़फर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। ऐ महबूब, हमारे पास कोई बंदा गुनाह करके सूरत न दिखा सके, न आए, आपकी बारगाह में आ जाए और आप उसके गुनाहों को देखकर, उसके तौबा को देखकर आप उसके लिए अस्तगफार कर दे, लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा, ये वो चांस, ये वो मौका है कि उसके गुनाह आपके मगफिरत करने पर जरूर भी जरूर माफ कर दिए जाएंगे। इसीलिए जब मुनाफिक रईसुल मुनाफिक जो अब्दुल्ला बिन उबै था, बहुत उसने सताया, अम्मा आयशा रजी अल्लाह अन्हा पर तोहमत लगाया उसने, मुसलमानों को हमेशा जब जंग के लिए जाते तो उनको बिगाड़ता था। जंग उहद में अपने साथ 350 का लश्कर लाया और ऐन जंग के वक्त वापस ले गया। इससे बहुत सारे ईमान वाले जो सहाबा थे उनके ईमान की आजमाई बन गई थी। जब इसका वक्त आखिर आया, मुनाफिक था, कुरान ने इसको मुनाफिक कहा, उनके बेटे जो थे वो ईमान वाले थे, उनका नाम था अब्दुल्ला। अब देखिए, बाप था पक्का मुनाफिक, बेटा था पक्का आशिक रसूल, पक्का मोमिन। बेटे ने आकर कहा कि या रसूल अल्लाह, मुझे इजाजत दीजिए कि मैं मेरे बाप को कत्ल कर दूं। कहा कि नहीं है, इस्लाम इस बात की इजाजत नहीं देता, बाप कितना ही गुनाहगार हो उसके साथ यह सुलूक नहीं करना है। तो कहा कि फिर मेरे बाप के लिए अपना पैरहन, अपना जुब्बा उतार कर दीजिए ताकि उसकी मगफिरत हो जाए।
सरकारे दो आलम ने उतार कर अपना पैरहन दे दिया। इसको हाफिज इब्न कसीर ने तफसीर इब्न कसीर में और सही बुखारी मुस्लिम बड़ी कसरत से ये बात आई है, ये वाकया बड़े कसरत से आया है। हाफिज इब्न कसीर ने तफसील से बयान किया इस वाकये को। जब ये बात हुई तो सरकारे दो आलम ने अपना जुब्बा मुबारक कुर्ता उतार कर दे दिया, जाओ इससे कफन दो। तो फिर वो आए और कहा कि या रसूलल्लाह कुछ और तबर्रुक अता कीजिए। सरकारे दो आलम ने अपना लुआब मुबारक दे दिया, वो लुआब मुबारक उसके मुंह में डाल दिया गया। जब सलात जनाजा का वक्त आया तो सरकारे दो आलम खुद हाजिर हुए, जनाजा सामने था, सरकारे दो आलम सामने खड़े हो गए। हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु जनाजे के सामने आकर खड़े हो गए। जनाजा सामने है, उसके सामने सरकार है, जनाजे के इस पार फारूक आजम आ गए और खड़े हो गए और कहने लगे या रसूलल्लाह हल तदरी मन हुआ, आपको मालूम है ये कौन है? कहा कि हाँ मालूम है, जानता हूं। कि जानने के बावजूद भी आप नमाज पढ़ा रहे हैं, ये वही है जिसने फला काम किया था, ये वही है जिसने फला काम किया था, ये वही है जिसने ऐसा किया था, गिन गिर कर बताया। तो सरकार ने दुआ में फरमाया कि मुझे सब मालूम है, मुझे सब मालूम है। या रसूल सब मालूम रहते पर भी सलात जनाजा पढ़ा रहे हैं? कहा कि मुझे शायद उम्मीद है अल्लाह ताला ये देखकर कि मेरा महबूब पढ़ाया है वक्त दे, ये देखकर कि मेरा महबूब पढ़ाया है मेरी सूरत को देखकर इसकी बख्शिश कर दे, मुझे उसके लिए भी पसंद है। फारूक आजम ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल आप पढ़ाएंगे भी तो इसकी बख्शिश नहीं होगी, आपके जुबान से ये कलिमात निकले कुरान का नज़ूल हुआ, कुरान का नज़ूल हुआ, इस्तग़फिर लहुम औ ला तस्तग़फिर लहुम, ऐ महबूब आप मग़फ़िरत करें, इस्तग़फार करें या न करें, आप करेंगे भी तो बख्शिश नहीं है, नहीं करेंगे तो बख्शिश नहीं है। तो सरकार द्वार ने फरमाया एक बार अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने एक बार कहा कि एक बार आप मग़फ़िरत करें या न करें अल्लाह ताला इसको बख्शेगा नहीं। सरकार द्वार ने कहा कि मैं 70 बार पढ़ूंगा, 70 मरतबा इसकी सलात जनाजा पढ़ूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सलात जनाजा फारिग हुए तो अल्लाह ने फिर आयत नाज़िल फरमाई इन तस्तग़फिर लहुम 70 मरतन फलन यग़फिर अल्लाहु लहुम, महबूब ये कौन है मालूम है? अगर 70 मरतबा भी आप इसकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करेंगे, 70 मरतबा करने के बावजूद भी इसको नहीं माफ करूंगा। जब ये बात हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से हट गए और सहाबा इकराम में आकर खुतबा दिया और कहा कि ऐ सहाबा मेरे रब ने मुझे कहा कि 70 मरतबा भी तबा करो, 70 मरतबा भी इसकी सिफारिश करो तो कबूल नहीं करूंगा। अगर अल्लाह ये कह दे कि ऐ मोहम्मद 70 पर एक मरतबा अगर कर दोगे तो माफ कर दूंगा, तो मेरे रब के इज्जत और जलाल की कसम 70 पर एक मरतबा अस्तगफार और सिफारिश करके जरूर इसको माफ करा लूंगा। एक गुनाहगार से अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत है, अल्लाह ने फरमाया मैं माफ नहीं करूंगा। क्यों? फलन यग़फिर अल्लाहु लहुम ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله। अब यहां तौहीन मालूम हो रही है भाई, सरकार मग़फ़िरत करे भी तो मग़फ़िरत नहीं हो सकती, यहां से अकीदा बना लिया। कुरान क्या कह रहा है? ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله। महबूब आप भूल गए हैं इसने कितना सताया है, आपका इतना सताया हुआ और उसकी बख्शिश हो जाए, कयामत तक के लिए एक अलग तारीख बन जाएगी कि गुस्ताख रसूलों के लिए भी बड़ा रास्ता खुल जाए, जो जैसी चाहे बेअदबी कर ले, तौहीन कर ले, उसकी भी मग़फ़िरत हो जाएगी, ये रास्ता खुल जाएगा। ये अकीदा डिक्लेयर कर दिया, ये अकीदा वाज़ेह कर दिया कि जो बेअदब हो अल्लाह के रसूल का, जो गुस्ताख हो अल्लाह के रसूल का, जो मकामे रिसालत से खेलता हो उससे बाज आने की जुर्रत नहीं करता, ऐसे पर अगर अल्लाह का रसूल भी सिफारिश करे मग़फ़िरत नहीं हो सकती, अल्लाह का रसूल भी ऐसे पर सिफारिश करे उसकी मग़फ़िरत नहीं हो सकती। तो बात यह अर्ज कर रहा था कि अल्लाह तबारक व ताला ने अपने महबूब के सहाबा इकराम के दरमियान, मैंने शैतान का एक वाक्य सुनाया कि उसको तौबा की तौफीक जो नहीं हुई इसलिए कि उसको अपने गुनाह का एहसास नहीं था। अब उसके मुकाबले में एक सहाबी रसूल का वाकया, एक सहाबी रसूल का वाकया है, उनका आलम क्या था? गुनाह तो हो गया, उस अकीदे को साफ करने के लिए इतनी गुफ्तगू आपके सामने लाया हूं।
एक सहाबी रसूल सरकारे दो आलम के पास हाजिर होते हैं और अर्ज करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे गुनाह हो गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चेहरे को फेर लिया। नाराजगी का मतलब नहीं था, यह मतलब था कि मैंने जो तुमने कहा है मैंने सुना ही नहीं। फिर वो सहाबी दूसरी तरफ से आते हैं, ये तिर्मिजी शरीफ में रिवायत है, दूसरी जानिब से आते हैं और कहते हैं कि या रसूलुल्लाह मुझसे गुनाह हो गया, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे सजा दीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर अपने चेहरे अनवर को दूसरी तरफ फेर लिए। सहाबी रसूल बार बार आते गए। वो सहाबिया थी, औरत थी, सहाबिया थी। तो सरकार दो आलम ने कहा कि जाओ अल्लाह से मग़फ़िरत मांगो, अल्लाह माफ़ कर देगा। उन्होंने क्या कहा, सरकार दो आलम ने क्या कहा, जाओ अल्लाह से तौबा करो, अल्लाह माफ़ कर देगा। तो फिर दूसरी तरफ पलट कर आए, कहा कि या रसूलल्लाह मैं तौबा बहुत की हूँ मगर अभी ये यकीन दिल को नहीं हो रहा है कि अल्लाह राज़ी हुआ या ना हुआ। उम्मीद है अगर मुझे सज़ा दे दे तो मुझे पक्का यकीन हो जाएगा कि अल्लाह ताला मुझसे राज़ी है। ये क्या अकीदा है, अपने गुनाहों पर शर्मिंदगी, उसको ख़त्म करने और अल्लाह के बारगाह में हाजिर होने के वक्त पाक और साफ हाजिर होने का क्या अच्छा ख्याल सहाबा इकराम का था। सहाबी रसूल थे, ये नहीं देखा कि मैं सहाबी रसूल हूँ, मुझे तो इसकी ज़रूरत ही नहीं है। आज तो हम हर एक मैं फ़लाँ का हूँ, मेरे पास फ़लाँ है, मेरे पास फ़लाँ नस्बत है, ये सब अपनी जगह बरहक है। मगर सहाबा इकराम सबसे बड़ी नस्बत अल्लाह के रसूल की रखते थे, उसके बावजूद अपने आप को उसको अलग नहीं किए, अपने आप को अलग नहीं किए। वो बार बार दरख्वास्त करते गए तो सरकार ने दुआ में पूछा कि क्या तुम हामिला हो, कहा कि हाँ मेरे पेट में बच्चा है। कहा अगर जाओ तुम बच्चा जन्मने के बाद अपने बच्चे को 2 साल दूध पिलाओ, जब बच्चा रोटी खाने के काबिल हो जाए उस वक्त लेकर आओ, उस वक्त मैं सजा दूंगा। ये कहने का मंशा सरकार का ये था कि 3-4 साल का जब अरसा गुजर जाएगा तो बात रफा दफा हो जाएगी, भूल जाएगी। जब 3 साल का अरसा गुजरा तो आखाए दो जहां की बारगाह में फिर वो सहाबिया हाजिर होती है, बच्चे का एक हाथ अपने हाथ में पकड़ी और दूसरे हाथ में बच्चे के रोटी है लाकर पेश किया, या रसूलल्लाह ये बच्चा है और ये चल रहा है और उसके एक हाथ में रोटी है, आपने कहा था कि रोटी खाने के काबिल हो जाए तो पेश करो, ये अब रोटी खाने के काबिल हो गया, मुझे सजा दीजिए। 3 साल बड़े कठिन गुजरे, 3 साल तक इस बात में घुल गई थी कि मेरा परवरदिगार मुझसे नाराज है, मेरा परवरदिगार मुझसे नाराज है, मेरा खालिक मुझसे नाराज है, अब ये सदमा और बर्दाश्त नहीं हो सकता। तो सहाबा इकराम को जमा किया और उनको रजम पत्थर मारने का सजा नाफिस कर दी, सजा नाफिस हो गई। तो मदीने में सारे सहाबा जमा हो गए और इस सजा की कार्रवाई शुरू हो गई, सारे सहाबा पत्थर मारने लगे। हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि किसी ने पत्थर मारा तो उसके कंधे पर लगा और खून उछल कर फारूक आजम के कंधे पर गिरा, तो आप झटकने लगे कि भाई खून नापाक है, खून नापाक है। सरकार दो आलम ने इस मंजर को देखा तो फरमाया कि ऐ उमर तुम क्या समझते हो, इस खून को नापाक समझते हो, कायनात के हर इंसान का खून नापाक हो सकता है। ऐ उमर तुम्हें खबर भी है कि इस खातून ने तौबा कैसे की है, इसकी तौबा का मेयार और मकाम अल्लाह के पास क्या है, तुम्हें कुछ खबर है? अगर इस एक की तौबा की बरकतें, इस एक के तौबा के फैज को, इस एक के तौबा के मकाम को, इस एक औरत के तौबा के फैज को, रूहानियत को सारे मक्के वाले और मदीने वालों पर तकसीम कर दिया जाए तो मक्के और मदीने में जितने गुनाहगार हैं इस औरत के तौबा से सबके गुनाह माफ हो जाएंगे। इस एक औरत की तौबा है मगर तौबा में यह पुख्तगी है, माफ कर लेते अल्लाह से कह देती तो यह बख्शिश होती थी, मगर अल्लाह के सामने अपने पाकी का इजहार, मैं अल्लाह के पास हाजिर हूं तो ऐसी पाक रहूं कि कोई गुनाह ना है, मेरा परवरदिगार कहे कि मैंने तो तुम्हें पाक पैदा किया था और तुमने अपने कपड़ों को गंदा करके ला लिया, मेरा परवरदिगार ये ना कहे। ये आलम था, ये वो लोग थे, ये वो लोग थे, ये बड़े वो लोग थे जिनके जिंदगियों में गुनाहों को तसव्वुर, अब तो ये तो गुनाह था, गुनाह होने के बाद मौके पर मौका। 3 साल का अरसा गुजरा, हम 3 साल पहले कितने गुनाह किए होंगे, कुछ खबर है?
कभी याद नहीं है हमें। गुनहगार वो होता है जब किसी गुनाह पर सच्ची तौबा होती है तो उसकी अलामत हमारे बुजुर्गाने दीन ने यह बताई कि वो मरते दम तक हजार मरतबा भी तौबा करता रहे उस गुनाह को नहीं भूलता। वो गुनाहगार अत्ताइब मिनल ज़म्ब कमन ला ज़म्ब लहु, गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है जैसे कि उसने गुनाह किया ही नहीं। मगर ईमान वाला जब तौबा करता है उसकी तौबा सच्ची होती है। सच्ची तौबा का मतलब उससे पलट, तौबा का मतलब यह है अल आइदु इला शैइन मिन शैइन इला शैइन, किसी शय से लौट कर पलट कर आ जाना। तो जब किसी गुनाह से तौबा करता है तो मतलब यह कि वो चीज को छोड़ चुका है। तो सच्चा तौबा करने वाला वो है कि उसकी तौबा तो कबूल हो जाती है, पहले ही मरतबे में उसकी तौबा कबूल हो जाती है, मगर कभी जिंदगी भर भूलता नहीं कि मैंने ये नाफरमानी की है। उसको बार बार याद रखता है, कभी कभी उसको याद लाता है। ये सहाबी रसूल 3 साल का अर्सा गुजर गया मगर अभी दिल में वही बोझ है कि मेरे परवरदिगार से मैंने खता की है। ये तो गुनाह की थी। एक और वाकिया जिसमें तो गुनाह भी नहीं है, फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु जलील कद्र साहबी, आपके बारे में सवानी में हयात में ये बात लिखी है, जब आपकी वफात हो गई, आपके गुस्ल और कफन का जब इंतजाम हो गया तो सहाबा इकराम जब गुस्ल देने पर आए तो ये मंजर देखकर हैरत ज़दा हो गए कि आपके पुश्त पर, आपके पीठ मुबारक पर कोड़े के निशान थे। किसी शराब पीने वाले के लिए हद जारी की जाए, कोड़ा मारा जाए, किसी को सजा के तौर पर कोड़ा लगाया जाता तो पीठ पर जो लाल कोड़े के जख्म होते वो अमीरुल मुमिनीन के पीठ पर है। सहाबा इकराम गुफ्तगू करने लगे कि अमीरुल मुमिनीन तो सबको सजा देने वाले हैं, ये सजा के निशान इनके पीठ पर कहां से आ गए। गुफ्तगू होते होते जो गुस्ल खाना था बात वहां से बाहर निकली, सहाबा इकराम बाहर बैठे हुए थे, बात फैल गई आग की तरह। एक गुलाम उसमें और भी थे, फारूक आजम रजी अल्लाह उनके गुलाम थे, उन्होंने जब इस वाकये को सुना, इस माजरे को सुना तो वो कहने लगे हाँ इसका जवाब मेरे पास है, मैं जानता हूं। तुम तो फकत ये देखे कि उमर किस पर कोड़ा बरसा रहा है, तुमने तो सिर्फ ये देखा है, सारे मदीने वालों ने यह देखा है कि उमर ने कोड़ा उठाया फलां को मार दिया, उमर ने कोड़ा उठाया फलां को सजा दी, फलां पर ताजीर की। तुम ये जानते हो, तुम लोग एक और वाकिया है वो तुम नहीं जानते। ये कोड़ा सिर्फ गैर के लिए नहीं लगता था, जब रात का वक्त हो जाता उमर फारूक गश्त के लिए जाते कि अपने रियाया की हालत क्या है, कोई मोहताज तो नहीं है, कोई भूखा तो नहीं सो गया, कोई जरूरतमंद नहीं है जो मुझ तक पहुंच ना सका और वैसे ही खामोश रह गया। जब गश्त के लिए बाहर निकलते, सारा गश्त जब हो जाता, गश्त के बाद कोई अगर गुनाह में मिलता, कोई अगर गलती में मिलता उसको सजा भी देते, वापस जब आते अपने घर दरवाजा बंद कर देते और उस कोड़े को निकालते और कहते कि उमर अपनी हकीकत को न भूल, ऐ उमर अपनी हकीकत को न भूल, तू क्या समझ रहा है, तू हाकिम है और ये सारे मदीने वाले महकूम है तेरे, तू क्या समझ रहा है, ये सारे तेरी रियाया है, तू इन सब पर तू हाकिम और मालिक है। उमर इस बात को ना भूल कि सबका मालिक और हाकिम तू है, तो तेरा मालिक और हाकिम भी कोई है जो तेरा हिसाब लेगा। सबका हिसाब तू ले रहा है, तेरा भी कोई हिसाब लेगा उस दिन के आने से पहले कि अल्लाह कायनात का परवरदिगार तेरा हिसाब ले। बेहतर है कि आए उमर अपने नफ्स का हिसाब दुनिया में तू ही लेकर जा। ये कहते और कोड़े के उतारते और अपने पीठ पर मारते। गुनाह क्या था? गुनाह कुछ भी नहीं था, बल्कि सिर्फ ये था कि न मालूम मेरे कल्ब को मालूम नहीं होगा। कुछ गुनाह अनजाने में भी हो सकता है, अनजाने में कुछ गुनाह हो सकते हैं। अनजाने में होने वाले गुनाह को उन्होंने ऐसी सजा दी कि सहाबा इकराम हैरत है कि एक शराबी के लिए, शराब पीने वाले के लिए ताजीरन जो सजा दी जाती है, फारूक आजम ने उस सजा को इख्तियार किया है। सहाबा इकराम है, ये वो लोग हैं जिनको सजा लेने की भी कोई जरूरत नहीं है,
जिनके लिए तो जिंदगी में इस्तगफार की भी जरूरत नहीं है। अरे उमर, मैंने मेराज में जब गया है तो तुम्हारी जन्नत को देख कर आया हूं। बशारत दे रही है सरकार दो आलम, जब मेराज में गए तो एक जन्नत बड़ी खूबसूरत, बड़े खूबसूरत महल था। आपने देखा तो जन्नत के दारोगा से पूछा कि भाई ये जन्नत बड़ा खूबसूरत है, ये किसका है भाई, ये महल किसका है? तो उसने कहा, दारोगा जन्नत ने कहा कि या रसूलल्लाह, ये एक कुरैशी का है। तो आप सब खुश हो गए, कहा कि अन्न कुरैशी, मैं कुरैशी, मैं भी कुरैशी हूं। कहा कि कुरैशी का है मगर आपका नहीं है। कहा कि फिर किसका है? कहा कि ये आपके गुलाम उमर बिन खत्ताब का है। तो सरकार दुआल ने कहा, देखा कि उमर का है तो मैं तो देख सकता हूं। सरकार दुआल अंदर दाखिल हुए तो देखा कि एक नहर है, नहर के पास एक खूबसूरत हूर अपने हाथ और पैर धो रही है। जब नजर पड़ी तो सरकार दुआलम वापस आ गए। सुबह जब तशरीफ लाए, ये वाकया जब बयान किया कि ये वाकया हुआ, तो कहा कि या रसूलल्लाह, अंदर तो गए थे, उमर फारूक कहते हैं, अंदर तो गए थे, वापस क्यों आ गए? कहा कि उमर, एक हूर नहर के किनारे बैठकर अपने हाथ पैर धो रही थी, बड़ी खूबसूरत थी। जब मेरी नजर उस पर पड़ी, मेरी नजर अब इस जात के बारे में, इनके हया के बारे में क्या कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं? जब मेरी नजर उस हूर पर पड़ी तो उमर तुम्हारे गैरत याद आ गई कि उमर इतना गैरतमंद है, अपनी औरत को बड़े पर्दे में रखता है, तुम्हारे पर्दे के एहतराम का ख्याल आ गया मुझे, इसलिए वापस आ गया। जन्नत देखकर आए, न सिर्फ जन्नत, वहां के हूर को भी देखकर आए। सुना दिए, अना व अबू बकर व उमर, अना व अबू बकरिन व उमर, कितने मर्तबा कहते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अबू बकर और उमर कयामत के दिन इस तरह से रहेंगे, कब्र से इस तरह से उठेंगे, कयामत के दिन इस तरह से रहेंगे, जन्नत में इस तरह से दाखिल होंगे। और रातों का आलम यह है, और जिस दिन, जिस रात में वो अपने नफ्स पर कोड़े बरसाते थे, वो रात शबे कदर की नहीं थी, वो रात रमजान की नहीं थी, वो रात बरात की नहीं थी। हमें तो बरात में भी, शबे कदर में भी, रमजान के ताख रातों में भी तौबा की तौफीक नहीं। ये तो वो थे जिनके रमजान के अलावा रातें ऐसी गुजरती थी, तो फिर रहे तो कदर कैसे गुजरती थी, रमजान कैसे गुजरते थे? हमारा रमजान अगर सहाबा के आम दिनों से मुआजना करके जोड़कर देख ले तो हमारा रमजान उनके गैर रमजान के मुकाबले में कुछ भी नहीं रहेगा। 6 महीने तक रोते रहते थे, कबूल हुआ ना हुआ। अरे उनका कबूल नहीं हुआ तो फिर किसका कबूल होगा? कबूलियत के लिए सोचते थे कि अल्लाह ताला ने कबूल किया या नहीं किया। ये वो हजरात थे, ये वो थे जिनके जन्नत के सर्टिफिकेट आकाए दो जहां ने दे दी, जिनके जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के हाथ पर फारूक आजम ने इस्लाम कबूल किया तो सारे सहाबा खुश हो गए, नारे तकबीर बुलंद हुई। तो जिब्रील अलैहि सलाम आते हैं और सलाम अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह, आज आप खुश हैं? कहा कि हाँ मैं खुश हूं। क्या आज मुसलमान सारे खुश हैं? हाँ भाई सारे खुश हैं कि उमर इस्लाम लाए हैं। कि अल्लाह के रसूल, इन सबसे भी ज्यादा आज अल्लाह खुश है कि उमर ने इस्लाम लाया है, जिसके इस्लाम पर या अय्युहन नबी हसबुकल्लाह व मन इत्तबाअक मिनल मुमिनीन, ऐ महबूब, आपके लिए आज से उमर काफी है, अब किसी मदद और नुसरत की जरूरत नहीं है, उमर आज से काफी है, उमर आज से ये सब काफी है। इतनी बात में इतना, इतने पेशन गोईयां, इतने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से क्या क्या बशारतें मिल गई है, क्या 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 बशारतें बच गई है और देने के लिए, और क्या मकाम रह गया है इनको देने के लिए। जब वक्त आखिर आ गया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में आपको जगह मिला। ये खुदाई इंतखाब है, ये लोगों का नहीं है, ये लोगों ने मशवरा करके दफन नहीं किया, ये अल्लाह का इंतखाब है कि अल्लाह ताला ने ये लिख दिया कि मेरे महबूब के साथ जिंदगी सारी इन्होंने गुजारी, इसलिए सिद्दीक अकबर को एक पहलू में रखा, फारूक आजम ने सब कुछ इन पर लुटा दिया, इनको भी यहां जगह दिया जाए। उन्होंने ये किया, जब फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु के कब्र की खुदाई हुई, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने कब्र खोदा, जब कब्र में उतारा जा रहा था तो सैयदना अली रजी अल्लाह ताला अन्हु पीछे से आए और हाथ डालकर कहा कि अब्दुल्ला,
ये किसकी खबर खोद रहे हो? कहा कि उमर अमीर उम्मीन उमर बिन खत्ताब की है। क्या तुम्हें पहले से खबर था? कि हाँ, पहले से तो खबर नहीं था। वाकया ये हुआ था कि फारूक आजम का वक्त आखिर आ गया, तो आपने अब्दुल्ला बिन उमर को कहा कि जाओ अम्मा आयशा से कहो कि क्या मुझे अपने हुजरे में कुछ कोई जगह मिल सकती है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रोज़ा है वो हज़रत आयशा रजी अल्लाह अन्हा का हुजरा था, उसी हुजरे में हज़रत सिद्दीक अकबर दफन हुए। जब आपका वक्त आखिर आया तो आप गुजारिश पेश करते हैं कि अगर इजाज़त हो तो उमर वहाँ दफन होने की ख्वाहिश करता है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, मुझे बकी में दफन कर दिया जाए। तो आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने कहा वो जगह तो मैंने अपने लिए रखी थी मगर उमर पर मैं अपने ज़ात को तरजीह दे नहीं सकती, उमर को कहो कि वहीं दफन हो जाए। जब ये बात हुई आपका विसाल हो गया, वक्त आखिर जब आया तो आपने कहा अब्दुल्ला बिन उमर से कि अरे अब्दुल्ला जब मेरी वफात हो जाए मेरे जनाजे को वहाँ लाकर रख देना, हुजरे के सामने रख देना, जब मेरी रूह निकल जाए जनाजे को रख कर आयशा रजी अल्लाह अन्हा से फिर इजाज़त लेना, शायद मेरे किसी रोब और दबदबे से उन्होंने इजाज़त दी होगी, जब मैं मर जाऊंगा तो रोब और दबदबा ख़त्म हो जाएगा, उस वक्त क्या जवाब देंगे उस पर फैसला करना। जब वो वक्त आया जनाजे को सामने रख दिया फिर जाकर उम्मुल मोमिनीन से कहा तो आप पर्दा लेकर बाहर निकल गई, कहा कि ये जगह उमर के लिए भी उमर के लिए ही है, उमर जिंदा रहकर भी बारोब और दबदबे वाला था, ये ना समझना कि मरने के बाद रोब और दबदबा खत्म हो गया, जो दबदबा और खौफ हयात के वक्त था अब भी वही है। आपने ये कहा और निकल कर आ गई। जब दफन का वक्त आ गया तो अली रजी अल्लाह तआला ने कहा कि अय अब्दुल्ला बिन अब्बास तुम्हें मालूम है कि ये जगह उमर के आने की थी? कहा कि मुझे तो नहीं मालूम। तो अली रजी अल्लाह तआला ने कहा कि मगर अय अब्दुल्ला मुझे तो मालूम था कि उमर अगर दफन होगा तो यही जमीन होगी, अल्लाह के इज्जत की कसम अगर उमर की मैयत को आसमानों में दफन कर दिया जाए, अगर उमर के मैयत को बैतुल मामूर के करीब भी दफन कर दिया जाए, उमर के मैयत को खाने काबा के पास भी अगर दफन कर दिया जाए, मुझे उम्मीद है, मुझे ये मालूम था कि इस कायनात में कोई ऐसा हिस्सा नहीं है जिस पर दफन करने के बाद वो जमीन या आसमान या मखलूक का हिस्सा उमर के इस जिस्म को उठा सके और बर्दाश्त कर सके, मुझे यकीन था कि कायनात में आशाए दो जहां के पहलू ही, आशाए दो जहां का मकाम ही वो है, उमर दफन होकर सलामत रह सकता है, उमर दफन होकर उसके जिस्म को जमीन सलामती से बर्दाश्त करने की कोई जगह है तो वह आशाएं जो जहां के कदमों में है। मकाम इतना था मगर तौबा का यह आलम था उन लोगों का, हमें किसने जमानत दी हमारा मकाम वो क्या है? हमें यह भी पता नहीं कि हम अगर मर जाएं तो जमीन भी हमारे जिस्म को कबूल करेगी ना करेगी। ये तो वो लोग हैं फमा बकत अलैहिम अस्समाउ वल अर्दु वमा कानू मुंदरीन, जब ये लोग इनका इंतकाल हो गया तो आसमान भी रोया था। ये ऐसे लोग थे, ये औलिया और मुकर्रबीन अस्हाबे किराम जिनके जिंदगी बिल्कुल पाक थे, जिनके जिंदगी में दाग और धब्बा महसूस भी नहीं किया जा सकता, ऐसी जाते हैं ऐसे मकाम के रहने वाले, इनको अपने आखिरत की फिक्र थी, अपने गुनाहों की फिक्र थी, गुनाह नहीं रहकर भी वो अपने गुनाहों पर पशेमान थे। आज हमारे पास हमसे कब गुनाह हो गया हमें मालूम तक नहीं कि गुनाह क्या है, नमाज का छोड़ देना इससे बड़ा गुनाह क्या है? हम बहुत सारे झगड़े होते हैं हमारे अगर मोहल्ले में एक जमात वाला कोई हो दूसरे जमात वाला हो आपस में ये झगड़े मशहूर रहेंगे, झगड़े किस पर? फातिहा पर, तरावी पर। अब इस पर जो झगड़ा करने वाले हैं ये जो चीज़ें हैं ये मुस्तहब है सुन्नत है फ़र्ज़ तो नहीं है। फ़र्ज़ तो एक महल्ले में अगर 40% लोग एक जमात के फिर 60% लोग एक और जमात के, दोनों का झगड़ा मुस्तहब में है ऐसे अमल में जिसको करने से सवाब न करने से अजाब नहीं, इस पर झगड़ते झगड़ते मशहूर हो गए कि ये फला जमात की ये फला जमात की, इस पर हमने झगड़ा कि ये काम अमल करता है ये अमल करता है ये फातिहा नहीं देता, कभी इस पर झगड़ा कि एक बस्ती में 100 मुसलमान है तो 20% सिर्फ नमाजी है 80% नमाजी नहीं है, कभी ये 20% उनके मुकाबले में गए
और कभी वो इनके मुकाबले में आए। अरे ये तो फर्ज है, वो चीज मुस्तहब जिसके करने से सवाब न करने से अजाब नहीं, उस पर हमने झगड़ा और जमाते बना ली। और एक वो चीज जिसके न करने पर अजाब है, करने पर सवाब और गुनाहों का कफारा है। हमारी अकल तो इतनी ही गई आज, झगड़ना किस पर है, बहस किस पर करना है, कभी अपने गुनाहों को सोच कर नहीं देखा। ईमान वाला वो है सुबह से शाम जब गुजर जाए। अब ये तो सहाबा कराम है, और सही बुखारी शरीफ उठाकर देखिए आकाए जो जहां का आलम क्या था, आकाए जो जहां का आलम क्या था, दिन में 70 मरतबा 100 मरतबा इस्तगफार करते थे। वो जात जिसके जात के बारे में, जिसके बारे में गुनाह का शक करना, गुनाहों के बारे में सोचना भी ईमान के खिलाफ अकीदा है, ऐसी जात 70 मरतबा या 100 मरतबा इस्तगफार करे तो और कौन बच गया है दुनिया में, दुनिया में बच कौन गया है। वमन लम यतुफ फौलाइकुमुल ज़ालिमून, जो तौबा ना करे वो गुनाह है, जो अल्लाह के बारगाह में तौबा करे अल्लाह ताला खुशखबरी सुना रहा है। फौलाइक युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, हम उनके गुनाहों को नेकियों से बदल देते हैं। وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ, जिनके कल्ब में ईमान है जब वो अल्लाह का कलाम सुनते, अल्लाह की बातें सुनते, तो उनके कल्ब कुलूब ऐसे लरज जाते, उनके कुलूब में ऐसी रिक्कत आ जाती कि उनकी आंखों से आंसू बह पड़ते। ये सारे ईमान वालों के तज़किरे हैं, ये सारे मुसलमानों के तज़किरे हैं, हम किस में शुमार होंगे। मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, ये रातें बड़ी आती है, तकरीरें बड़ी होती है, हमने बहुत सारी बातें सुनी है, समझने के लिए एक छोटा सा इशारा काफ़ी है, समझना नहीं है, ये बात यकीनी है। हम सारी रात सुनेंगे मगर वही करेंगे जो कल थे, उसका मतलब ये है अगर जिंदगी फिर उसके बाद वही है तो रमज़ान आने के बाद उसको कोई फ़ायदा नहीं हुआ, शब कदर आने के बाद उसको कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये कब मालूम होगा, हम इस बात पर तक क्या लगा कर बैठे हैं, वक्त आखिर जब आ जाएगा तो तौबा कर लेंगे, वक्त आखिर जब आ जाएगा तो हम तौबा कर लेंगे। अरे वक्त आखिर तौबा करने का मौका मिलता किसको है, वो वक्त कब है, कभी बैठ कर देखे हैं आप, जब कोई नजा की हालत में आ जाए उसके पास बैठ कर देखिए उसकी कैफियत क्या होती है, उसको जाकर बात कीजिए वो क्या बात करता है। कभी जिंदगी में एक किसी ऐसे आदमी का जिसकी रूह निकल रही हो उसके पास बैठकर उसको गुफ्तगू कीजिए और उसको उसका हाल पूछिए, उसको कलीमा पढ़ाकर देखिए क्या हालत होगी। कलीमा वक्त आखिर तौबा की तौफीक हर एक को नहीं मिलती, जो दुनिया में अपने गुनाहों पर तौबा कर कर के आदि था, जिसको तौबा करने की आदत थी, वो आदत उस वक्त लौट कर आएगी। दुनिया सारी जिंदगी पूछ रही होगा, सीना तना कर फिरता रहा, अल्लाह ताला ऐसे आदमी को वक्त आखिर तौबा की तौफीक नहीं देगा। वो और लोग होते हैं जिनके वक्त आखिर अल्लाह तबारक व तआला करीमा देता है और उनको तौबा की तौफीक अता फरमाता है। हमारे बुजुर्गाए दीन इसलिए दुआ करते थे कि अल्लाह तौबा की तौफीक अता फरमा। अब हम जितने हैं अब जाकर देख लीजिए कितनों को अल्लाह तबारक व तआला तौबा की तौफीक देगा। तौबा की तौफीक का मतलब क्या है, मतलब ये है कि उसको एहसास हो कि मैं पहले गुनाहगार हूँ, मैं पहले गुनाहगार हूं, एतराफ़ गुनाह जिस वक्त होगा वही तौबा है, जिस वक्त होगा वही तौबा की अलामत है कि मैं गुनाहगार हूं। ये वो अलामत है बंदगी की, इससे बढ़कर कोई अलामत नहीं है। यहां आकर बंदा कामिल अब बनता है। अब अर्ज करूं किसी को समझ में आए, जिसको समझ में आए उठा ले, आखाए तो जहां तौबा क्यों करते थे, आपको तौबा की जरूरत क्या थी, आप हर अमल में सैयद थे, नमाजियों में सबसे आला तरीन नमाज पढ़ने वाले थे, रोजा रखने में सबसे आला मकाम का रोजा रखने वाले थे, हर अमल में सबर करने में, शुक्र करने में, जुहद और तकवे में, ईमान में, हर शय में सबसे बड़े थे, सबसे ऊंचे मकाम के थे। अल्लाह ताला ने कुरान में ऐलान कर दिया इन्नल्लाह युहिब्बुत तवाबीन, हम तौबा करने वालों से को महबूब रखते हैं, तौबा करने वालों से महबूब रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जिंदगी में इतने मर्तबा तौबा करते थे उसका राज ये था कि तौबा और इस्तिग़फ़ार इंसान गुनाह करे या ना करे, यह बंदगी और अबदियत का वो आला मकाम है कि इसके बाद कोई और मकाम नहीं है। कोई फना फिल्ला हो जाए,
कुतुबुल अक्ताब हो जाए, गौसे आजम हो जाए, वक्त का कैसा बड़ा उलुल अजम पैगंबर रसूल हो जाए, वो फना होने के बावजूद भी एक मकाम वो रहता है जहां आने के बाद वो आजिज बन जाए तो उसके बंदगी का आखिरी मर्तबा है, और वो आजिजी इनके सारी कमाल पर जब पहुंचती है तो वो तौबा है, वो तौबा है। इसीलिए आदम अलैहि सलाम दुनिया में तशरीफ लाए तो इस दुनिया में सबसे पहला अमल जो हुआ वो तौबा है। तौबा क्यों हुआ भाई? नमाज पढ़ाना था। नमाज बंदगी का आला मकाम नहीं है, आला कमाल नहीं है। तौबा वो मकाम है जहां आने के बाद बंदा 100% बंदा बनता है, अब्द 100% अब्दियत में दाखिल होता है। इसीलिए आखाए जो जहां ने गुनाहों को नहीं देखा, आप जिस तरह हर मकाम पर हर मकाम के लिहाज से बुलंद मर्तबे पे थे, अबदियत के मर्तबे में भी सबसे आला थे, तो इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे ज्यादा इस्तिग़फार करके दिखाया कि मैं इसमें सबसे ज्यादा हूं। इससे क्या होता है? बंदे को अपने कमी का एहसास होता है और अपने परवरदिगार के ऊंचा होने का एहसास होता है। नमाज में आने के बाद कोई जरूरी नहीं है, नमाज में आने के बाद इसका ख्याल हुआ, लेकिन तौबा में आने के बाद मैं बुरा हूं इसका एहसास होता है और अपने परवरदिगार को तू अच्छा है, मैं बुरा हूं, ये जो एहसास मिल रहा है अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे के अंदर, ये अपनी हकीकत है, कोई बात नहीं है, ये अपनी हकीकत है। अपने हकीकत को पहचान कर मैं बुरा हूं, मैं गुनाहगार हूं, मैं आजिज हूं, जब इसको तस्लीम कर लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला को बुलंद और बाला मान लेता है, तो यहां पर आने के बाद बंदा कामिल बंदा बनता है। इसीलिए सहाबा इकराम वो लोग जो गुनाह नहीं करते थे फिर भी पशेमान रहते थे, फिर भी आजिज और इनके सारी में रहते थे। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जब सारा दिन गुजर जाता फिका पढ़ाते पढ़ाते, रात का जब वक्त होता अपने घर आते, इशा की नमाज पढ़ लेते और अपने घर वापस आ जाते तो लिबास बदल देते। सुबह से शाम तक जो अच्छा उम्दा लिबास था सबक पढ़ाने का, दर्स देने का, तालीम का, उसको हटा देते, अब एक फकीराना लिबास पहन कर आ जाते, फकीराना लिबास पहन कर आ जाते और मस्जिद में सारे लोग खत्म हो जाते, आकर खड़े हो जाते। ये रमजान की बात नहीं है, ये इमाम आजम के शबे कदर का वाकया नहीं है, हर दिन का मामूल था। जब घर आते अपने उम्दा और फाखिराना लिबास को उतार देते और अपने फकीराना लिबास बंदगी वाले गुलामाना लिबास पहन लेते और हाजिर हो जाते और सारी रात कुरान पढ़ते और रोते जाते। जब सुबह का वक्त करीब आता अपने दाढ़ी मुबारक पकड़ लेते और अल्लाह के बारगाह में अर्ज करते कि ऐ अल्लाह मैंने सारी रात तेरी बारगाह में तौबा की है, मुमकिन है कि मुझे तौबा करना भी ना आया हो, मुमकिन है मुझे क्या मालूम कि तेरी बारगाह कैसी है और उस बारगाह के बराबर कैसी तौबा लाना है, तेरी बारगाह का मकाम क्या है, जैसा बादशाह होता है उस शान से उस कदर उस दर्जे अदब से चलना पड़ता है, अबू हनीफा को क्या मालूम कि तेरे दरबार के आदाब क्या है, अबू हनीफा को क्या मालूम कि तेरे दरबार में तौबा करने का तरीका क्या है, अबू हनीफा को क्या मालूम कि तेरे दरबार में इस्तिग़फार का तोहफा आजिज़ी इनके सारी फकीरी और मोहताजी को किस तरह से पेश किया जाता है, मैंने इस सबक को सीखने से आजिज हूँ, सारी दुनिया को हर मसला सिखाया मैं इससे आजिज हूँ, ऐ परवरदिगार अगर अबू हनीफा की तौबा तेरे बारगाह में नाकाबिले कबूल हो जाए तो अबू हनीफा की सफेद दाढ़ी पर रहम करके मग़फ़िरत कर दे, सफेद दाढ़ी पर रहम खा के हमारी मग़फ़िरत कर देना। और फिर सुबह जब होती मुअज़्ज़िन आता चराग ले जाने के लिए तो पूछते के चराग उठाने आए हो, कहा कि इमाम साहब चराग उठाने नहीं आया हूं, सुबह हो गई है चराग बुझाने आया हूं। सुबह का वक्त हो जाता था, सुबह का ये वक्त हो जाता था और दाढ़ी पकड़कर जब इससे फारिग होते तो कहते कि लोगों कयामत के दिन अगर अबू हनीफा की बख्शिश हो जाए तो बड़े ताज्जुब की बात करो, बड़ा ताज्जुब करो अल्लाह के गफ्फारियत और सत्तारियत पर कि ऐसा गुनहगार भी आज बख्शा जा रहा है, ऐसा गुनहगार भी बख्शा जा रहा है, इस पर ताज्जुब करो। ऐसे तो वो लोग थे, ऐसे तो लोग थे। दुनिया में आज हमने जो कुछ नमाज पढ़ी है ये उनके मेहनतों का समरा है। जब भी नमाज पढ़े दो रकात उसका सवाब इमाम आजम के कब्र अंदर को जाता है। नमाज पढ़ना सारी उम्मत को उन्होंने सिखाया,
उनका ये शेवा था, ये कभी नहीं सोचा कि मैं इस मकाम का हूं, मैं इमाम हूं, मुझसे लोग इतने फायदे में हैं, ये कभी नहीं सोचा। अबदियत और बंदगी में मौला की बारगाह में जब हाजिर हो जाए तो ये और वो दो बराबर हो जाते हैं, दो बराबर शाह और गदा दोनों बराबर हो जाते हैं। तो ये वो लोग थे, मैंने सिर्फ उन लोगों के वाकयात बयान किए हैं जो गुनाहगार नहीं थे, जो गुनाहगार नहीं रहकर भी अपने आप को तौबा से अलग नहीं रखा, गुनाह कर न करके भी अपने आप को गुनाहगार समझा। अगर वो उन लोगों को कैसा रहना चाहिए जिनका पल पर गुनाहों में गुजरता है, जिनकी उनकी तो सारी जिंदगी अल्लाह के याद में, अल्लाह के याफ्त में, मौला के धुन में गुजर गई थी, वो लोग जिनकी सारी जिंदगी गफलत में गुजर गई, उनके लिए चाहिए, हमारे लिए आज चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें जिंदा रखा, हमें उम्मत मुहम्मदिया पैदा किया। आज हमारे बारे में हर शिकायत है, ये नहीं है, वो नहीं है। इंसान की ये गलीज फितरत है, कभी भी ये देखता है कि क्या नहीं है, क्या है वो नहीं देखता। अल्लाह ने क्या चीज दिया है वो कभी हमने नहीं देखा, क्या नहीं दिया अल्लाह ने, ये नहीं दिया वो पूछा हमने, जो दिया है उसका शुक्र हमने कब अदा किया, जो दिया है उसका शुक्र हमने कब अदा किया, जो नहीं दिया उसको पूछा कि ये नहीं मिला, फला नहीं मिला, अल्लाह को मालूम ही नहीं मुझे क्या देना है। कभी हमने मांगा कि हमें उम्मत अपने महबूब के उम्मत में पैदा कर, कभी हमने मांगा कि शबे कदर दे, ये इज्जत आज मालूम नहीं होगी, ये इज्जत आज मालूम नहीं होगी। सारी दुनिया का आज एक बादशाह हो जाए, सारी दुनिया का, हिंदुस्तान का बादशाह अलग है, पाकिस्तान का अलग है, हर जगह का एक अलग है, सारी दुनिया का एक ही बादशाह हो जाए, सारे वर्ल्ड पर एक प्राइम मिनिस्टर हो जाए, तो उसका जो मकाम, उसकी जो इज्जत होगी, अल्लाह की इज्जत और जलाल की कसम, कयामत के दिन एक अदना उम्मत मुहम्मदिया की उससे बढ़कर इज्जत होगी, उससे बढ़कर इज्जत होगी। किसके सामने? 180,000 अंबिया खड़े रहेंगे, 180,000 अंबिया की उम्मत खड़े रहेगी। जब ये वाकया होगा सारे लोग तकते रह जाएंगे, नहनुल आखिरुन सालिकून, आखाए जो जहां अल्लाह के अर्श के साए में अपने सरे अकदस को रखकर दुआ करेंगे, अल्लाह ताला कहेगा इरफा रासक या मोहम्मद, ऐ मेरे महबूब सर उठाइए, आज सर सज्दे में रखने का मकाम नहीं है। वशफा तुशफा वसल तोता, जिसकी चाहे सिफारिश कर लो, जो चाहे पूछ लो। सरकार कहेंगे मौला कुछ नहीं, मेरी उम्मत के लिए हिसाब को शुरू किया जाए। जब अल्लाह ताला के बारगाह में ये कहेंगे, अल्लाह कहेगा कि महबूब अपनी उम्मत को लाओ हिसाब लेंगे, हिसाब को शुरू किया जाएगा, ऐलान होगा कियामत के महशर में, मैदान महशर में ऐलान होगा, जिब्रील अलैहिस्सलाम ऐलान करेंगे लोगों हट जाओ, आज पैगंबर आखिर जमा मोहम्मद मुस्तफा की उम्मत का हिसाब है। जब ये होगा तो अल्लाह तबारक व तआला के एक नूर जाहिर होगा, सरकारे दो आलम सामने, सारी उम्मत पीछे रहेगी। जब इस मंजर को देखेंगे तो हर आदम अली सलाम का उम्मती, नूह अली सलाम का उम्मती, इब्राहिम अली सलाम का उम्मती, हर हर नबी का उम्मती ये कहेगा कि काश मैं इनका नबी, इनका उम्मती ना होता, ये तो उम्मत है। हर नबी कहेंगे काश हम अंबिया ना होते, इनके गुलाम होते, तो आज इनके दामन के साए में जाते, इनके पीछे जाते। उस जाने के अंदाज में लिवाउल हम्द, झंडा जब आखाए जो जहां के हाथ में रहेगा, झंडा लिवाउल हम्द का सरकार के हाथ में साए में रहेगा, उसके साए में जब गुलामान मोहम्मद जाएंगे, उम्मत मोहम्मदिया के लोग जाएंगे, इस मंजर को जब मैदान महशर में देखेंगे, फरिश्ते भी अश अश करेंगे, काश फरिश्ते ना होते, काश बेनफ्स मखलूक न होते, नफ्स वाली मखलूक होकर गुलाम मोहम्मद हो जाते, तो आज इस झंडे का साया मिल जाता। ये इज्जत जब मिलेगी तो हम उसके काबिल रहेंगे। हम ये अब ये बहुत सारी हदीसें आती है कि उम्मत मोहम्मदिया का कोई फर्ज जहन्नम में नहीं जाएगा, बिल्कुल सही अकीदा है, बिल्कुल सही अकीदा है। इस अकीदे को जरा तफसील से समझे, उम्मत मोहम्मदिया का कोई फर्ज जहन्नम में जाएगा नहीं। बात यह है अल्लाह तबारक व ताला उस शख्स को जो उम्मत मोहम्मदी भी हो और जहन्नमी भी हो ऐसा बनाता ही नहीं, जिसको अपने महबूब के उम्मत में कयामत के उठाना है उसको ऐसी हालत में नहीं उठाएगा, उसको ऐसी हालत में नहीं उठाएगा। अब यह बहुत सारी हदीसें हैं,
कबाइर के मुर्तकिब जो लोग गुनाह किए तौबा नहीं किए मर गए, उनके लिए तो अकीदा है कि वो जहन्नम में जाएंगे। अज़ाबुल कब्र लिल काफिरीन वली बादी उसादिल मुमिनीन वतनईम अहलि तान फिल कब्र, यह अकीदा पढ़कर सुना रहा हूं अहले सुन्नत वल जमात का। अब तो बड़े अहले सुन्नत वल जमात के निकल गए, मालूम ही नहीं कि अकीदा क्या है। सिर्फ मिलाद सिर्फ ग्यारहवीं फातिहा पर रखकर अहले सुन्नत को बदनाम कर दिया। एक एक चीज का अकीदा हमारे पास लिखा हुआ है, मुरतब है। तौहीद कैसा होना चाहिए, अल्लाह के इरफान और सिफात का ईमान लाने के क्या क्या अकाइद है, हर चीज लिखा हुआ है। वो सब मालूम ही नहीं, सिर्फ मिलाद और फातिहा को हम भी वही समझ गए कि हम सुन्नी है, क्यों भाई फातिहा लेने वाले। अकीदे को महदूद करके रख दिया। अकीदा की बात यह है जो कबाइर का मुर्तकिब हुआ, गुनाहगार हो गया, तौबा नहीं किया, उस पर अल्लाह तबारक व ताला उन गुनाहों के खत्म होने तक जहन्नम में रखेंगे। अब हदीस पाक है, अब एक बड़ी इल्मी बात है, खास तवज्जो तलब बात है। आखाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कयामत का दिन जब होगा अल्लाह तबारक व ताला हर नबी को जन्नत के पास खड़ा करेगा। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक सारे जन्नत के पास दरवाजे के पास, जब जिस किसी का उम्मती जन्नत में जाएगा वो देखकर फख्र करेंगे, आपस में कहेंगे कि भाई ये हमारा आदमी है, ये हमारा अपना आदमी है। मूसा अलैहिस्सलाम का अगर कोई उम्मती दाखिल होगा तो वो दूसरे अंबिया से कहेंगे कि भाई इब्राहिम साहब ये हमारा आदमी है, ये हमारा उम्मती है। सहाबा इकराम ने अर्ज किया, या रसूल आप कहाँ रहेंगे, कहा कि मैं जहन्नम के दरवाजे के पास रहूँगा, मैं जहन्नम के दरवाजे के पास रहूंगा। सहाबा इकराम ज़ारो ख़तार रोने लगे, क्या माजरा है। होना तो यह चाहिए था कि सरकार दो आलम जन्नत के दरवाजे के पास खड़े होते, क्यों, सबसे कसरत में जो उम्मत जन्नत में जाएगी वो सरकार की होगी, तो सबसे ज्यादा फख्र करने का मौका आपको मिलेगा। सहाबा इकराम के पूछने पर कहा कि मैं जहन्नम के दरवाजे के पास खड़ जाऊंगा, जब मेरा कोई उम्मती अगर जहन्नम की तरफ आएगा तो मैं शिफात करके उसको वापस कर दूंगा। इससे ये अकीदा, ये बात साफ हो गई कि कोई सरकार का उम्मती जहन्नम में हरगिज हरगिज नहीं जाएगा। अल्लाह का कानून फिर ये है, सरकार दो आलम खुद इरशाद फरमाते हैं, गुनाह किया तौबा न किया, गुनाह के साफ होने तक, जन्नत पाक जगह है, गुनाह नापाक है, जो उससे पाकी हासिल न करके आ गया उसको पाक करने के लिए जहन्नम में डालेंगे। ये भी हदीस है, सिर्फ इस हदीस का बयान कर दिए कि आका जो जन्नत के पास है, जहन्नम के पास है, कोई नहीं जाएगा जहन्नम में, हम सब जन्नती है। अब जो चाहे कर लो, मन की जिंदगी गुजार ले, फिर नमाजें क्यों फर्ज करनी थी। सरकार खुद कह जाएगा भाई तुम नमाजें ना पढ़ो, रोजे ना रखो, जो चाहते हो कर लो, मैं तो जहन्नम के पास ठहर कर तुम्हें बसवा दूंगा। दो हदीसें आ रही है, दो में टकरार है, एक को बयान कर दिया एक को छोड़ दिया। इस हदीस का क्या माने बयान करेंगे, जिसको सरकार दो आलम ने बताया कि गुनाह करके तौबा जो ना करे वो जहन्नम में जलेगा। यहां तक के बताया सही बुखारी शरीफ में हदीस पाक है, एक ईमान अफरोज हदीस याद आ गई। सरकार दो आयशा फरमाते हैं, मैं इस मदीने में बैठ कर उस शख्स को देख रहा हूं जो कियामत के दिन सबसे आखिर में गुनाहगार अपने गुनाहों के बराबर जहन्नम में जल के एक एक करके निकलते निकलते सबसे आखिर में जो शख्स जन्नत से जहन्नम से निकलेगा, जन्नत की तरफ जाएगा, मैं उस शख्स को यहां बैठकर देख रहा हूं कि वो किस तरह से जहन्नम से निकलकर जा रहा है। अभी वाकया हुआ नहीं, वो मुस्तकबिल में जो पेश आने वाला है आगे, उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे देख रहे हैं जैसे अभी आंखों के सामने हो रहा है। इस मंजर को देखा और बताया कि वो शख्स मुसलमान था, ईमान वाला था, गुनाहगार था, तौबा नहीं किया था और जहन्नम में गया, उसकी मुद्दत गुनाहों के बराबर जितना जलना था वो मुद्दत खत्म हो गई, तो वो जहन्नम से निकला और जन्नत में जा रहा है, उसको देख रहा हूं। तो बात क्या साबित हो गई, वो शख्स जो गुनाहगार है तौबा ना किया जहन्नम में जाएगा। फिर ये जो सरकार दरवाजे के पास खड़े हुए हैं, क्या वो सरकार के हाथ नहीं लगा, सरकार को मालूम नहीं हुआ कि ये मेरा उम्मती है जहन्नम में क्यों जा रहा है, सरकार दुआ में पता नहीं था। तो इस पर, इस बात को समझने के लिए
छोटी सी बात यह है कि अल्लाह तबारक व ताला ने अकाबिर मुहदिसीन ने और बहुत सारे हादीस के मफहूम भी है सरकार दुआलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुजुर्गाए दीन ने कहा कि जब ये बंदा जो गुनाह किया तौबा न किया जहन्नम का मुस्तहिक बना, थोड़ी ही देर के लिए क्यों ना हो जहन्नम के मुस्तहिक बन गया तो अल्लाह तबारक व ताला कियामत के दिन उसको उम्मत मुहम्मदिया के सबसे नहीं उठाएंगे। वो अलामतें जो एक उम्मत मुहम्मदी में होंगी उसके अंदर नहीं होंगी। अब ऐसा जब जहन्नम के दरवाजे से जाएगा सरकार वहीं खड़े रहेंगे, उसको पता भी नहीं चलेगा, सरकार जो आलम पता भी चलेगा मेरा उम्मती है। क्यों? वो अलामत जो उम्मत मुहम्मदिया में है वो क्या है? सहाबा इकराम ने पूछा कि या रसूलल्लाह आप अपनी उम्मत को कियामत के दिन कैसे पहचानेंगे? कैसे? ये बड़ी ईमान अफरोज बात है, अपनी उम्मत को कियामत के दिन कैसे पहचानेंगे जबकि अव्वलीन और आखिरीन का इज्तिमा होगा, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक सारी कौमें जमा रहेंगी, ऐसे वक्त आप अपनी उम्मत को सारे लोग मिले हुए रहेंगे कैसे पहचानेंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अरफ्तु बिगुर्रिम मुहज्जलीन, तुमने देखा नहीं तुम्हारे तुम में से किसी एक के पास 40 काले घोड़े हो और उनमें से एक सफेद घोड़ा हो जिसकी पेशानी चमकती हो, तो 40 काले घोड़ों में से एक सफेद घोड़े को तलाश करने में तुम्हें कुछ तकलीफ होती है कि इसको हटाओ भाई इसको लियो ये सफेद है? तुम्हें कुछ आगे पीछे होते हो? तुम जिस तरह से 40 काले घोड़ों में से अपने एक सफेद घोड़े को पहचानते हो, मैं कियामत के उस अव्वलीन और आखरीन के इज्तिमा में से मेरे हर हर उम्मती को ऐसे ही पहचान लेता हूं जिस तरह से तुम काले घोड़ों में से सफेद घोड़े को पहचानते हो। कैसे? फरमाया जब तुम नमाज के लिए आते हो और वुजू बनाते हो तो जिन आजा पर तुम पानी फेरते हो कयामत के दिन वो आजा चमकते रहेंगे और सारी उम्मत तारीख में रहेगी, मेरा उम्मती मशरक में रहे या मगरिब में रहे, जुनूब में रहे या शिमाल में रहे, जहां कहीं भी रहे उसके आजा जो वजू के वक्त उसे धोया था वो रोशन हो जाएंगे, नूरानी हो जाएंगे और मैं अल्लाह तबारक व तआला की हौल कुव्वत से नूर के ऊंचे मिंबर पर रहूंगा और इशारा करूंगा गए फरिश्तों इसको हाथ ना लगाना ये मेरा गुलाम है, वहां से पहचान लूंगा। अलामतें तो ये है, तो ये जो अलामतें हैं अल्लाह तबारक व तआला उठा लेगा उस शख्स के जो तौबा ना किया। दो अकाइद भी जरूरी है मगर अल्लाह ताला उसको हमेशा जहन्नम में नहीं रखेगा, हमेशा जहन्नम में चंद दिन रहेगा, जहन्नम में हमेशा नहीं रहेगा। क्यों? उम्मत मुहम्मदिया होने का लिहाज रखेगा आखिर में। अब बताएंगे भाई चंद दिन जलेंगे तो कोई बात नहीं है, आखिर में जन्नत में आना ही है, आखिर में जन्नत में लौट कर आ ही जाएंगे। जहन्नम में जलने के लिए एक महीने की जरूरत नहीं है, जहन्नम में जलने के लिए एक महीने एक दिन की जरूरत नहीं है। सरकार दो आलम ने अर्ज किया, इशारा फरमाया जहन्नम की लू कियामत के दिन, जहन्नम की गर्मी और तपिश कियामत के दिन 500 साल के फासले से, अभी जहन्नम तक पहुंचने के लिए 500 साल का रास्ता है, इतने दूर से जब जन्नत की तेजी और गर्मी आएगी तो कियामत के दिन लोग पसीने में शराब भर हो जाएंगे और हर एक जहन्नम की इस गर्मी से पनाह मांगते हुए अंबिया अलैहिस्सलाम भी नफसी नफसी कहेंगे। अब जो 500 साल का फासला करके दरवाजे के पास पहुंचे और अंदर दाखिल हो जाए तो फिर दिनों की क्या जरूरत है? आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए थे आपकी तौबा हो गई, अल्लाह ताला ने माफ कर दिया, तो आपने पूछा कि हम अब खाना क्या है, कहा कि जमीन में काश्त करो और गल्ला निकाल कर खाओ। तो अल्लाह ताला ने आपको ज़िराअत करना सिखाया, आप ज़िराअत किए, जमीन में काश्त किए और दाना निकाली। जब चावल निकाल लिए, गेहूं जो कुछ भी था निकाल लिए, पकाने का मौका आया तो कहा कि मौला इसको क्या करना है? कहा कि इसको पका कर खाना है। कहा कि पकाते कैसा है? अभी तो पहला इंसान है, किसी ने पहले पकाया नहीं, पकाना कैसा है मालूम ही नहीं। तो कहा कि जिब्रील जाओ आदम को सिखाओ कि पकाना क्या है, उसको मालूम नहीं, अब तक तो जन्नत में खा रहे थे। فَقُلُوا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا, जो चाहे बे इंतहा, لَا مَقْطُوعَةٌ وَلَا مَمْنُوعَةٌ, कोई रोक टोक नहीं थी।
अब जिब्रील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने भेजा कि जाओ जहन्नम के दारोगे के पास जाओ और जाकर जहन्नम से आग लेकर आओ और आदम को दो ताकि वो खाना पकाए। इससे पहले इस दुनिया में जमीन पर आग ही नहीं थी। आदम अलैहिस्सलाम जब खाना पकाने के लिए निकले तो अल्लाह ताला ने आग को भेजा। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम गए रिजवान से कहा, मालिक से कहा, जो जहन्नम के दारोगा थे, कहा कि आदम अलैहिस्सलाम खाना पकाना है, थोड़ी सी आग दे दो, मैं आदम को दे दूंगा, वो खाना बनाएंगे। तो कहा कि कितनी दूं? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई जहन्नम तो बड़ी सख्त शदीद है, अगर ज्यादा मांग लूंगा तो शदीद होगी। तो अपनी फिरासत और अपने फहम से, कौन? जिब्रील अलैहिस्सलाम, अपने फहम और अपने इदराक के मुनासिबत से आपने पूछा कि एक खजूर, आपने कहा एक खजूर का, फिर कहा कि नहीं नहीं एक खजूर नहीं, एक खजूर के अंदर जो बीज और गुटली है उसके बराबर दो। तो मालिक जो थे वो दारोगा थे, वो हंसकर कहने लगे, ऐ जिब्रील, तुम तो सरदारुल मलाइका है, तुम्हें इतनी भी खबर नहीं कि जहन्नम से कितनी आग ले जाना है जमीन पर? तुम्हें कितनी ले जाना है, तुम्हें यह भी खबर नहीं है? तो कहा कि मैं तो इतनी छोटी सी मांगा है, तुम्हें इसकी वसात मालूम है? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है, ऐसा करो, एक राई के दाने के बराबर जहन्नम की आग दे दो। तो दारोगा थोड़ी देर खामोश रह गए, फिर अंदर गए, उतनी आग लाए और जिब्रील अलैहिस्सलाम को दे दिया। जब जिब्रील अलैहिस्सलाम जाने लगे, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जिब्रील जाने लगे तो मालिक, ये जो जहन्नम के दारोगा थे, जहन्नम के पास जो खड़े हुए थे, इन्होंने कहा कि ऐ जिब्रील, मुझे अभी तमानियत नहीं है, मैं इसको भी ज्यादा समझता हूं, बेहतर यह है कि इस एक राई के दाने के बराबर जहन्नम की आग तुम आदम को दोगे तो आदम अली सलाम अपने जमीन के समेत जल जाएंगे, जहन्नम का एक जर्रा भी अगर ले जाएंगे तो जमीन के किसी खित्ते में ये ताकत नहीं है कि उसके तपिश और गर्मी को बर्दाश्त कर सके। अल्लाह ताला ने जन्नत में 7 नहरें बनाए हैं, तुम जाओ और हर हर निम नहर में 70 मरतबा इस एक राई के दाने के बराबर आग को गोता दो और इसके बाद आदम को ले जाकर दो ताकि इसके बाद आदम अलैहिस्सलाम खाना पका सके। ये तो जहन्नम कैफियत है। बड़ी बड़ी लंबी चौड़ी हदीसें सुनाने के लिए वक्त नहीं है, मैंने सिर्फ एक छोटे से हदीस और वाक्य में बतला दिया। अब एक दिन के लिए भी जो जाना है उसका क्या हशर होगा? पनाह मांगो, अल्लाह तबारक व ताला ने अपने महबूब को हुक्म दिया बारहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा जहन्नम से पनाह मांगते थे हमेशा, और औलिया अल्लाह के विर्द में अल्लाह तबारक व तआला ने उनके तज़किरे में फरमाया, अल्लाहुम्मा रब्बना सरिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा। मुहतर बुजुर्ग दोस्तों, बात मैं ये अर्ज कर रहा था, अल्लाह ताला ने हमें जो मकाम दिया है हमने उसको छोड़ दिया। हम दुनिया के पैसों के जरिए से इज्जत हासिल करना चाहते हैं, हम ओहदे के जरिए से, कुर्सी के जरिए से, माल और मता के जरिए से, औलाद के जरिए से इज्जत हासिल करना चाहते हैं। अल्लाह ताला ने हमें अपने महबूब की उम्मत में पैदा करके वो इज्जत, वो लाजवाल शान अता की है। कयामत के दिन फरिश्ते भी अंगुष्ट बदंदा रहेंगे। अपनी कदर पहचानो, अपनी कदर नहीं करेंगे, अपनी कदर हम खुद नहीं करेंगे, दूसरा हमारी अदब क्या करेगा, दूसरा हमारी कदर क्या करेगा? आज कदर की रात है, आज कदर की रात है। कदर की रात उसी को कहते हैं, ये रमजान की 27 में आने की जरूरत नहीं है। जिस दिन भी अपने अल्लाह के बंदे को अपनी कदर मालूम हो जाए, अपनी कदर का मतलब ये पैदा क्यों हुआ है, ये पैदा क्यों हुआ है और इसका रब कौन है और इसकी निस्बत, इसके गुलामी की डोर कहां लगी हुई है, जब बंदे को इसका ख्याल हो जाए, जब बंदे को अपनी कदर, अपने ईमान की कदर, अपने गुलामी की कदर, अपने निस्बत की कदर, अपने अल्लाह के साथ ताल्लुक होने की कदर, अपने मरबूब होने की कदर, अपने मौला के बारगाह में हाजिर होने की कदर, हर शय जिस दिन जिस वक्त हाजिर हो जाए, जिस वक्त मालूम हो जाए, वही दिन रमजान का हो या ना हो, वो दिन उसके लिए शब कदर से भी अफजल होगी। फुज़ैल बिन इय्याज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया कि आपके जिंदगी का सबसे अफजल दिन कौन सा है? पहले तो डाकू थे, गुनाहगार, गुनाह में सुबह शाम बसर होते थे,
مگر ایک دن وہ آیا تھا آپ کو قرآن کریم سے شغف تھا, محبت تھی, قرآن سے محبت تھی. ایک نیکی زندگی میں کم از کم ایک نیکی سے اگر دل لگائیں گے کسی ایک چیز سے, وہ کھینچ کر اللہ کے بارگاہ میں لائے گی. گناہگار تھے مگر قرآن سے بڑا تعلق تھا, شغف تھا. لوگ آ رہے تھے, قافلہ آ رہا تھا, اس میں قرآن ایک پڑھ رہا تھا, الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق. کیا ایمان والوں کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ وہ اللہ کا نام سنے, اللہ کی یاد سنے اور اپنے دل میں خوف اور خشیت پیدا کرے؟ یہ آیت سنا, وہیں سے زندگی کا رخ بدل گیا. آپ وہاں سے چھوڑ دیے, ڈاکہ زنی وغیرہ سب چھوڑ دیے, اور اولیاء میں بڑے اکابر اولیاء میں شمار ہو گئے, بڑے اکابر اولیاء میں شمار ہو گئے. آپ سے لوگوں نے پوچھا کہ آپ کی زندگی میں سب سے اچھا وقت کون سا تھا, کس نے پوچھا تو آپ نے کیا کہا, سب سے اچھا وقت کون سا ہے؟ سارے سال میں سب سے اچھا مہینہ, بڑا مہینہ رمضان ہے, سب سے افضل رات شب قدر کی رات ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نظام بنایا. آپ فرماتے ہیں میرے لیے زندگی میں سب سے افضل اور سب سے اچھا وقت وہ تھا جس وقت میں گناہوں سے پلٹا اور اپنے مولا کی طرف آ گیا, یہ دن سب سے افضل تھا. کیا وہ دن شب قدر تھا؟ نہیں تھا. جس دن انسان کو احساس ہو جائے کہ میں کون ہوں, دنیا میں پیدا کیوں کیا گیا ہوں, مجھے کیا کرنا ہے, یہاں سے نکل کر کہاں جانا ہے, یہ چند سوال ہیں, اس کو اگر حل کر لیں گے تو زندگی حل ہو جائے گی, اس کو حل کر لیں گے تو زندگی حل ہو جائے گی. اس کے ان سوالات کے جوابات سوائے قرآن کے کوئی نہیں دے سکتا. قرآن کریم نے اس کو بتلا دیا کہ تمہارا پیدا ہونے کا مقصد کیا ہے, تمہارے آنے کا مقصد کیا ہے, تمہیں جانا کہاں ہے, وہاں کی تیاری کرتے جائے. محترم بزرگوں, دوستو, بات بڑھ رہی ہے, شب قدر بہت آ گئے, زندگی ہماری کتنی گزر گئی. توبہ کا وقت کب آئے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف پلٹنے کا وقت کب آئے گا؟ دنیا کبھی کہیں نہیں جائے گی. ہم یہ سمجھتے ہیں جب ادھر آ جائیں گے دنیا جائے گی. دنیا کو اللہ تعالیٰ نے دنیا سے بے فکر کر دیا, بے فکر کر دیا کہ دنیا تمہاری مقدر ہے, دنیا تمہاری مقدر ہے. جس کو دنیا مقدر ہے, ایمان نہ ہو, وہ تو جہاں سے چاہے پیسہ بٹورنے کی کوشش کرے گا. دنیا اللہ تعالیٰ نے مقدر کر دیا کہ تمہارے لیے تمہارے پیدا ہونے سے 50,000 سال پہلے تمہاری مقدر اللہ نے لکھ دیا, اللہ نے لکھ دیا. اللہ چاہا تو گناہگار کو بادشاہ بنا دے, چائے بیچنے والے کو پرائم منسٹر بنا دے, اس کو کیا بار ہے, وہ افضل ہو گیا؟ ہرگز نہیں ہوا وہ افضل. ایک ادنا مسلمان جو بھوکا بھی سو جائے, جو بھوکا بھی سو جائے, تو ایسے ایک مسلمان پر ساری دنیا کے حاکم جو کافر ہے قربان ہے, اس پہ سے صدقے ہیں, اس پہ سے اتارا ہے ان کا. ایک ایمان والے کی وہ قدر ہے, کیوں؟ جس کو اللہ تعالیٰ کا منشا حاصل ہے, اللہ کے مرضی کو سامنے رکھا ہوا ہے. کیوں؟ اس کے دنیا میں آنے کا مقصد وہ ہے. دنیا میں آ کر بادشاہت کرنا, حکومت کرنا, منسٹر بن جانا, یہ مقصد نہیں ہے, یہ فالتو چیز ہے, یہ ایک زائد چیز ہے. ہمارے آنے کا مقصد جو ہے, مقصد کو سامنے رکھا جاتا ہے. مقصد پورا ہو جائے تو اس کے بعد کوئی چیز پوری ہو یا نہ ہو, انسان تو اس کو دیکھتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس مقصد کے لیے پیدا کیا, ہمیں جانا کہاں ہے. رمضان کی بات نہیں ہے, میں رمضان کے فضائل بیان بھی نہیں کر رہا ہوں, ہر ایک کو معلوم ہے کہ فضائل کیا ہے. جب رمضان جائے گا تو ہماری زندگی کیا ہے, پھر وہی ہے. ہم تو بس رمضان کے لیے کسی نے حوث بتایا, ہرس دیا تو ہم آ گئے, یہ بھی ہمارا دھوکا ہے. ہم اب یہ جو لوگ سرکار دعا نے حدیث بیان کی, من سلم له رمضان سلمت حسنا, جس کا رمضان صحیح سلامتی گزر گیا, اس کا سارا سال سلامتی سے گزر گیا. مطلب جو رمضان نمازی بن گیا تو وہ دوسرے 11 مہینوں میں بھی نمازی بن گیا. رمضان متقی بن گیا, سارے مہینوں میں متقی بن گیا. اگر رمضان ہوتے ہی چھوڑ دیا, سارا رمضان نمازی پرہیزگار سب دیندار بن گیا, رمضان جاتے ہی سب چھوڑ دیا, تو مطلب کیا ہوا؟ مطلب یہ ہوا کہ رمضان نے جو نماز پڑھا تھا وہ بھی اللہ کے لیے نہیں تھا. اگر اللہ کے لیے یہ طے کر کے آج سے میں نمازی بن گیا, آج سے نماز چھوڑنے کے نہیں ہے, یہ جب طے ہو گیا تو رمضان جانے کے بعد بھی وہی کیفیت رہے گی. رمضان جاتے کیفیت قلب کی بدل گئی تو یہ بارش آنے کے بعد کیا بات ہوئی, بارش ختم ہو جاتی ہے ہمارے کپڑے سوکھ جائیں گے, دیر تک بھیگے رہتے ہیں,
बारिश जाने के बाद भी, अब बारिश हुई जितने लोग भीग कर आए हैं, क्या बारिश रुकते ही कपड़े पूरे पहले जैसे थे वैसे हो गए? नहीं, हुए, देर तक भीगे रहते हैं। इसी तरह रमजान एक महीने के लिए साल में आता है और एक महीना उम्मत मुहम्मदिया पर अपनी बारिश से उनके कपड़ों को कच्चे तर कर देता है। ये कपड़े फिर 11 महीने तक पाक और साफ तर रहते हैं। जिसके कपड़े फिर 11 महीने तक तर रहे, कच्चे रहे, तो उसका मतलब यह है कि ये शख्स रमजान की बारिश से फायदा उठाया है। वरना तो सिर्फ हम ये समझ रहे हैं कि बारिश गिर रही, वरना तो कोई बात नहीं है। बात कितनी अर्ज करे, अल्लाह ताला हम सबको तौबा की तौफीक दे। मैं आखिर में अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ, अल्लाह जो कुछ भी कहा गया सुना गया अमल की तौफीक अता फरमा। तूने अपने फजल से मुसलमान बनाया है, अल्हम्दुलिल्लाह शुक्रिल्लाह। हम तेरे फजल से तेरे महबूब की उम्मत में हैं, हम तेरे फजल से तेरे औलिया की खाक पा है। हम पर रहम फरमा, फजल फरमा, करम फरमा, इस महीने के रहमतों बरकतों से मालामाल फरमा, हमें तौबा की तौफीक अता फरमा। हम तमाम गुनाहों से तौबा करते हैं मौला, हमारे तेरे तेरे मकबूल बंदों की तौबा में शुमार करके कबूल फरमा। हमारे कोताहियों को माफ़ फरमा, अफू फरमा, दरगुजर फरमा, शैतान के शर से उसकी चोरियों से महफूज फरमा। मौला ये दोनों हमारे घात में लगे हुए हैं, अपनी पनाह में ले ले। हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, तेरे ज़ात पर तवक्कुल अता फरमा, तेरे वादों पर यकीन अता फरमा, सकरात मौत की तकलीफों से महफूज फरमा, खातिमा बिल खैर फरमा, अहल सुन्नत वल जमात के मसलक पर हमारा खातिमा फरमा, हमारी टूटी फूटी दुआ को कबूल फरमा, इस रात के बैठने को कबूल फरमा, इस रात के जागने को कबूल फरमा। तू हमसे राजी हो जा, तौफीक हमको दे के हम सब तुझसे राजी हो जाए। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।